Good evening, guys. I hope I'm audible and visible. Please check. Hi there. I'm gonna wait for your response, okay? Just give me that thing if I'm audible and visible. Just give me a why or something so that we can start, guys. Happy Diwali, happy Govardhan Puja, and happy Bhai Dooj, everyone. I hope it's going good. Just give me a sec. Not able to see your comments, guys. Not able to see your comments. Yeah, now I can see. Now I can see. Now I can see. Okay, just give me a sec, huh? Just give me a sec. Guys, just give me a sec. Let's see who all are there. Yeah, it's Veer. Hello there. Hi, Vikrant. Hi, Bindu. Varnika. Okay, then we have got, yeah, audible and visible. Now I can see the comments. Otherwise, the comments were not visible to me, guys. I'm really very sorry. Hi, Swati. Good evening. Hi, Anshu. Right, audible, right, Anshu. Okay. Hi, Shashank. Jai Hind and good evening. Audible and visible, right, Varnika? Yeah, good evening. Yeah, it was fantastic. It was fantastic, Vivek. Okay. Niharika, good evening. Yeah, now I can see all the comments. Okay. Right. Okay, good evening. Hi, Vinny. Vinny को भी good evening है. Right, Kishan. आशीर्वाद from my side, Kishan. Good evening, Niharika. Yeah. Done it. Oh, shivering. Yeah, it's good. It's actually awesome. There's a there's a yes. It's actually like this. Hi, Jyoti. I am good, Jyoti. Fantastic and wonderful. Just give me a sec, guys, because this tab is not working. I had thought this tab would work, but it's not working. So I just need to adjust a bit, huh? Just give me a sec. Just give me a sec. I need to just go through your comments also. Okay. I think it's pretty good. It's pretty good. I can see the comments. Okay, Rituraj ko bhi good evening hai, right? Okay. Good evening, Rituraj. Then we have got Kuldeep. Good evening, buddy. Jai Shri Krishna. Yeah, it's Manish, huh? Must be Manish. Good evening. Hi there, Manish. Okay. Guys, so we are gonna start, huh? We are gonna start the topic of today and tomorrow. That is basically Governor Generals and Viceroys of India, rather of Bengal and India. We're gonna talk about all of them. हम लोग start करेंगे वॉरेन हेस्टिंग्स से आज, और if everything goes right, we'll go up to Lord Dalhousie. Dalhousie तक आज के सेशन में रहेगा. Then from Lord Canning to Mountbatten, we'll be going about tomorrow. That is from 9 PM, ठीक है?
गाइस इस तरीके से पूरा प्रोग्राम रहेगा टुडे एंड टुमारो. तो आज हम लोग बात करेंगे टिल 1856 एंड फ्रॉम टुमारो विल बी स्टार्टिंग फ्रॉम 1856 टू 1947. राइट, दैट्स द शेड्यूल. आई एम गुड प्रमोद. इट इज ऑल गुड एंड गुड इवनिंग. या राइट बिंदु. चलो तो वी कैन स्टार्ट. हाँ गाइस, वी कैन स्टार्ट. I can see all your comments. If you have got anything to comment, you can comment. जो भी आपको बोलना है, you can always express yourselves in my class, as you all know. I'll be taking all your queries. And importantly, if you can see, अभी जो slides आप देखेंगे, I have not given much material over here. So I'll be going into a lot of discussion. बहुत सारा कुछ हम बताएंगे. If you have a pen and a paper, you can write it down also. ठीक है, बिकॉज ऑब्वियसली भी यूट्यूब पे सेशन आई, इट वुड नॉट बी पॉसिबल फॉर मी टू गिव द नोट्स ओवर हियर. तो नोट्स ऐसा पॉसिबल नहीं है देना. हैड दिस बीन ऑन एन अकेडमी, इट वुड बी इजी फॉर मी टू शेयर नोट्स विद यू, बट अभी नोट्स तो नहीं हो पाएगा. बट आई विल ट्राई टू यू नो क्लियर ऑल योर डाउट्स, क्लियर द एंटायर पिक्चर इन फ्रंट ऑफ यू कि एग्जैक्टली क्या हुआ था ड्यूरिंग द ब्रिटिश टाइम. ये जो दोनों सेशंस हैं, ये प्राइमरली आपका मॉडर्न इंडिया का रिविजन के तौर पर भी वर्क कर सकते हैं. पूरा आपका मॉडर्न इंडिया के रिवीजन के तौर पर भी ये पूरा डिस्कशन वर्क कर सकता है. सो लेट्स स्टार्ट द जर्नी गाइस, लेट्स स्टार्ट द जर्नी. एंड फॉर दैट आई वुड या देयर यू गो. दिस इज दैट पर्टिकुलर कोर्स व्हिच इज रनिंग ऑन राइट नाउ. यू माइट बी नोइंग दिस पर्टिकुलर कोर्स इज रनिंग ऑन द फिजिकल ज्योग्राफी कोर्स व्हिच इंक्लूड्स द जियोमॉर्फोलॉजी, क्लाइमेटोलॉजी एंड ओशियनोग्राफी पार्ट. दिस इज ऑन एन अकेडमी प्लस. The starting time is 3:30. बाकी ending time आपको पता है, it continues till like 6:15 approximately. So approximately 3 hours का हम लोगों का session होता है. तो हम लोग ये सब बात करते हैं. So we're gonna discuss this. Which act is known as Lord Cross Act? Lord Cross. I've got no idea about this Lord Cross Act. Lord Cross. किस चीज से related होगा Lord Cross? But no idea, Vivek. बड़ी confusion है. Same here. Hi Vinay, good evening Vinay, all good Vinay? long time. Okay, so that's a topic, Governor Generals. आज तो primarily हम लोग Governor Generals पर ही focus करेंगे. Viceroys वाला part would be there tomorrow, but the series as it says is a Governor Generals and Viceroys. Today we, this is the part 1 and tomorrow it will be part 2. ठीक है. I'll provide it. Right, Mayank. Good evening, Riddhi. Good evening. So, guys, हम लोग जो start करें, we are starting with the Warren Hastings part. And in case anybody wants to join an Academy Plus, that's I, Tarun Goyal, and that's my referral code, Tarun Goyal GK. और अगर आपको किसी को an Academy Plus join करना है, you can use this particular referral code to join an Academy Plus and get 10% discount also. Right? So, we are starting. And the first person we are going to start is Warren Hastings. Now, Warren Hastings, as you see, the designation of this particular person was Governor General of Bengal. Now, ye bada important point hai guys, Governor General of Bengal, because from Warren Hastings till up to William Bentinck, jo naam aata hai, jo rank aati hai, jo designation hai, that is Governor General of Bengal. William Bentinck से from 1833 the designation changed. The name of the designation was Governor General of India. तो from somewhere near 1772 till 1833 it was Governor General of Bengal. Then the name was Governor General of India from 1833. और उसके बाद आपको पता है Government of India Act 1858 आया था और उसमें नाम change हो गया था. फिर eventually it was Governor General plus Viceroy, and both the designations were given to a single person. We'll talk about that. ठीक है, इस बारे में हम लोग कल बात करेंगे. That will be the topic of tomorrow. Right. So we are going to start with the Governor General of Bengal part, and the first one is Warren Hastings. Now I have added a few pics also. अपनी कोशिश करी गई है from the team कि आपको पिक भी मिले, बट ऑब्वियसली दीज पिक्स आर नॉट दैट इंपॉर्टेंट, बट जस्ट टू कनेक्ट विद द टॉपिक, दीज थिंग्स हैव बीन गिविंग. ओके, या एब्सोल्युटली. अनमोल गुड इवनिंग. बिट बिजी इन बिजनेस कमिटमेंट्स. ओके, इट इज विनय. चलो विनय, इट्स गुड टू सी यू बैक ओवर हियर. नाउ गाइस, इसमें अगर आप एक पॉइंट देख रहे हैं, द फर्स्ट पॉइंट. नाउ यहां पर आई हैव गिवन सम बुलेट्स
and I'll be explaining these bullets to you. The first bullet, as you can see, is that brought the dual government of Bengal to an end by the Regulating Act 1773. You might be knowing that in Bengal, जब Britishers ने Bengal को directly acquire कर लिया था, पूरी तरह से acquire कर लिया था, that was there in the Battle of Buxar. You might be remembering that particular part. आप लोगों ने पढ़ा होगा. Battle of Buxar was fought in the year 1764. In fact, 1757 was the Battle of Plassey, और 1764 was the Battle of Buxar. अब 1764 में clear cut हो गया था कि Bengal को अब वो पुराने system में नहीं छोड़ सकते थे, because after winning Battle of Plassey, बंगाल के नवाब को फिर भी उन्होंने पावर्स दे रखी थी. तो ब्रिटिशर्स इस बार नहीं चाहते थे कि बंगाल के नवाब को रियल पावर दी जाए. इसीलिए आफ्टर बैटल ऑफ बक्सर एक ट्रीटी साइन हुई थी, दैट वाज कॉल्ड ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद. आपने शायद पढ़ा होगा, ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद साइंड इन 1765. इस पर्टिकुलर ट्रीटी में रॉबर्ट क्लाइव वॉज द मेन नेगोशिएटर फ्रॉम द साइड ऑफ द ब्रिटिश, और दूसरी साइड में ये दो ट्रीटी साइन करी गई थी, वन विद द नवाब ऑफ अवध एंड द अदर विद द नवाब ऑफ बंगाल. तो इन दोनों से इन्होंने ट्रीटी साइन करके इसे खत्म करा था. प्राइमरीली नवाब ऑफ बंगाल की साइड से नवाब ऑफ बंगाल नहीं थे, इट वॉज मुगल एम्परर शाह आलम हुआ करते थे उन दिनों. तो शाह आलम के साथ ये ट्रीटी साइन हुई थी, शाह आलम सेकंड के साथ बंगाल के लिए ट्रीटी साइन हुई थी. ना उस पर्टिकुलर ट्रीटी में, अगर आपको पता हो, उस पर्टिकुलर ट्रीटी में डुअल सिस्टम बंगाल का स्टार्ट करा गया था. 1765 की इलाहाबाद ट्रीटी में डुअल सिस्टम स्टार्ट करा गया था गाइस. ना डुअल सिस्टम का फंडा क्या था, अभी दीवानी और निजामत दो तरह के राइट्स हुआ करते थे. सो प्राइमरीली कंपनी ने दीवानी, दीवानी का मतलब क्या होता था, दीवानी का मतलब होता था बंगाल के जो भी रेवेन्यू कलेक्शन था वो कंपनी ने अपने हाथ में ले लिया था, जबकि निजामत का मतलब होता था मिलिट्री डिफेंस और क्रिमिनल जस्टिस वाली जो चीजें होती थी उन सबको भी कंपनी ने अपने हाथ में ले लिया था. ये दोनों काम जो हो रहे थे ये थ्रू कंपनी जो करा रही थी वो इंडियन ऑफिसर्स के थ्रू इस काम को कराती थी. इंडियन ऑफिसर्स के थ्रू कराने का एडवांटेज ये था कि कंपनी डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं थी एडमिनिस्ट्रेशन में और छोटे मामलों में. इट वॉज प्राइमरीली इन्वॉल्व इन कलेक्टिंग द रेवेन्यू, जो मेन पैसा कलेक्ट होता था उसे बटोरने में द कंपनी यूज टू स्पेंड इट्स टाइम एंड रिसोर्सेज. दैट वॉज द मेन थिंग अबाउट दिस यू नो ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद और डुअल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट. ये डुअल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट कंटिन्यू करा गाइस टिल 1773. 1773 में शायद आप लोगों को पता होगा प्रॉपर रेगुलेटिंग एक्ट आ गया था. नाउ इस पर्टिकुलर रेगुलेटिंग एक्ट का फंडा क्या था, इस पर्टिकुलर रेगुलेटिंग एक्ट में प्रॉपर तरीके से ब्रिटिशर्स ने अपने हाथ में सिस्टम ले लिया था. उन्होंने कहा कोई नवाब नहीं होगा और हम डायरेक्टली ही बंगाल को एडमिनिस्टर करेंगे. दैट वॉज द मेन फंडा ऑफ रेगुलेटिंग एक्ट 1773. आई होप आपने पढ़ा होगा रेगुलेटिंग एक्ट 1773 को. शायद आपको यह भी पता हो इस रेगुलेटिंग एक्ट में, बहुत ज्यादा डिटेल में आज रेगुलेटिंग एक्ट के लिए नहीं जाएंगे, अदरवाइज वो बिल्कुल स्टोरी एक अलग चली जाएगी. उसमें कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स क्रिएट करा गया था लंदन में. ये कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स थे कंपनी के शेयर होल्डर्स, उनके डायरेक्टर्स, और उन लोगों को 24 मेंबर कोर्ट ऑफ डायरेक्टर क्रिएट कर दिया गया था लंदन में, ताकि इंडिया के अफेयर्स को अच्छी तरीके से देखा जा सके. ठीक है, और उसी से ही ये जो एक डेजिग्नेशन क्रिएट हुआ था, दैट डेजिग्नेशन वाज कॉल्ड गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल. यानी कि अगर आपके सामने क्वेश्चन आए कि क्या रॉबर्ट क्लाइव कभी भी गवर्नर जनरल रहे थे विवेक, द आंसर इज नो. बेसिकली विवेक, अगर हम लोग रॉबर्ट क्लाइव की बात करें, ही वाज द गवर्नर ऑफ बंगाल, ही वाज नॉट एग्जैक्टली द गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल. तो इसीलिए ध्यान रखना, पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के लिए अगर नाम आएगा दैट शुड बी वॉरेन हेस्टिंग्स, नॉट एग्जैक्टली रॉबर्ट क्लाइव. ठीक है, आई होप पीपल आर लिसनिंग एंड ऑब्वियसली दिस इज बीइंग रिकॉर्डेड, तो वो सब आप बाद में भी देख सकते हैं, बट दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्योंकि आई हैव सीन पीपल गेटिंग कंफ्यूज कि प्रोबेबली रॉबर्ट क्लाइव वॉज द फर्स्ट गवर्नर जनरल और समथिंग. इट वॉज नॉट लाइक दैट. रॉबर्ट क्लाइव वॉज द फर्स्ट ब्रिटिश गवर्नर ऑफ बंगाल, आप इसे इस तरह से याद रख सकते हैं, बट ही वॉज नॉट एग्जैक्टली द गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल. आई होप यू वुड रिमेंबर दिस पर्टिकुलर पॉइंट. ठीक है गाइस, तो यहां से पूरा ब्रिटिशर्स ने अपने हाथ में सिस्टम लेके स्टार्ट कर दिया, राइट. सो दिस वॉज द फर्स्ट थिंग. अब क्योंकि ब्रिटिशर्स ने डायरेक्ट अपने हाथ में ले लिया था, तो दे एक्चुअली स्टार्टेड अ प्रॉपर सिस्टम. अब धीरे धीरे सिस्टम उन्होंने जनरेट करने स्टार्ट करे, बनाने स्टार्ट करे. उसमें एक प्रॉपर सिस्टम में सबसे पहली जो चीज आती है वो है जमींदारों से उनकी जुडिशियल पावर्स को ले लिया गया, क्योंकि जमींदारों का सिर्फ एक काम था, दैट वाज टू कलेक्ट रेवेन्यू. उसके अलावा उनके पास कोई और काम नहीं रखा गया था, तो
तो दिस इज एन इंपॉर्टेंट पार्ट उनका जुडिशियल फंक्शंस, क्योंकि कहीं ना कहीं आते आते यहां तक जमींदार्स यूज टू हैव सम सॉर्ट ऑफ अ पावर व्हेन इट कम्स टू जुडिशियल मैटर्स. या कुलदीप, एब्सोल्युटली कुलदीप. तो उन्होंने कहा ऐसा कुछ नहीं चलेगा, लेट्स गो फॉर अ प्रॉपर सिस्टम. और सिविल और क्रिमिनल कोर्ट्स की एस्टैब्लिशमेंट इसी टाइम में करी गई थी. नाउ यू मस्ट बी नोइंग, इसी टाइम में कैलकटा में एक सुप्रीम कोर्ट स्टार्ट हुई थी. हाँ, यू माइट बी नोइंग दिस थिंग. 1774 वॉज द ईयर, यू माइट बी नोइंग 1774 सुप्रीम कोर्ट में कैलकटा में सुप्रीम कोर्ट स्टार्ट हुई थी. यू माइट बी नोइंग दिस थिंग. नाउ इन दिस पर्टिकुलर सुप्रीम कोर्ट देयर वाज अ चीफ जस्टिस, और शायद आपको पता होगा फर्स्ट जो चीफ जस्टिस थे दैट वॉज सर एलिजा इम्पे. एलिजा इम्पे वॉज द फर्स्ट चीफ जस्टिस. और एक चीफ जस्टिस के अलावा देयर यूज टू बी थ्री प्यूनी जजेस, यानी कि जो बाकी जो जजेस थे वो थे थ्री और बाकी एक चीफ जस्टिस हुआ करते थे. तो ये एक पॉइंट है जो आपको ध्यान रख सकते हैं. प्रॉपर एक कोर्ट्स का सिस्टम यानी जुडिशियल सिस्टम एक स्टैब्लिश होने की स्टार्टिंग हुई थी. दैट वॉज देयर इन 1774. इफ यू वॉन्ट टू रिमेंबर द ईयर यू कैन रिमेंबर दिस. यस, दिस वॉज देयर थ्रू रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773, बट प्लीज रिमेंबर ये जो स्टार्ट हुई थी कोर्ट दैट वॉज देयर इन 1774. राइट, अब यहां तक आते आते ब्रिटिशर्स वर वेरी एम्बिशियस, क्योंकि उन्होंने बंगाल जीत लिया था. सो देवर आइंग द पेनिनसुलर पार्ट. अब पेनिनसुलर पार्ट में उन्होंने देखा टू इंपॉर्टेंट पावर्स वर देयर. एक तो मराठाज हुआ करते थे और दूसरी पावर थी मैसूर. राइट, मैसूर में आई होप आपको पता होगा कि मैसूर में हैदर अली उस टाइम में राज करा करते थे. हैदर अली ऑब्वियसली द फादर ऑफ टीपू सुल्तान. जबकि एंग्लो मराठा वॉर में अगर आप ध्यान से देखेंगे, मराठास वाली पॉलिटिक्स में अगर आप जाएंगे, तो यहां तक आते आते मराठा की पॉलिटिक्स में कुछ चेंजेस आने लगे थे. सम सॉर्ट ऑफ चेंजेस हैड स्टार्टेड हैपनिंग. द ईयर इज, इफ यू कैन सी, दिस इज 1775. नाउ 1775 में, लेट मी जस्ट वेयर इज द मार्कर, वेयर एग्जैक्टली इज दिस, या द ईयर इज 1775. नाउ इन दिस पर्टिकुलर पीरियड यू माइट बी नोइंग दैट माधव राव, या किशन, माधव राव को कहीं ना कहीं अभी प्रमोट करने की बात हो रही थी फ्रॉम द साइड ऑफ द मराठास, जबकि ब्रिटिशर्स अपनी साइड से किसी और कैंडिडेट को आगे लेके आना चाहते थे. दैट पर्टिकुलर कैंडिडेट वॉज रघुनाथ राव. रघुनाथ राव, ब्रिटिशर्स चाहते थे कि रघुनाथ राव अगले हेड बन जाए, पेशवा बन जाए, जबकि मराठास अपनी तरफ से माधव राव सेकेंड को प्रमोट कर रहे थे. तो उसी लिए ये एंग्लो मराठा वॉर की स्टार्टिंग हुई थी. यू माइट बी नोइंग दिस थिंग. अब इस वॉर में शायद आपको पता हो बहुत सारी ट्रीटीज हुई थी, बहुत सारा कुछ हुआ था. फॉर एग्जाम्पल, हम कुछ एग्जाम्पल से बता देते हैं. फॉर एग्जाम्पल, देयर वॉज दिस ट्रीटी ऑफ सूरत विच वॉज देयर इन 1775. उसके बाद ट्रीटी ऑफ पुरंदर आई थी इन 1776. और उसके बाद ट्रीटी ऑफ वडगांव आई थी राइट इन 1775 के आसपास. और फाइनली इस पर्टिकुलर फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर की खत्म हो गया था बाय द ट्रीटी ऑफ सालबाय. आई होप आप लोगों को पता होगा ट्रीटी ऑफ सालबाय, दैट वॉज देयर इन 1782. तो 1782 में ट्रीटी ऑफ सालबाय से जो फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर है गाइस वो खत्म हो गई थी. लेट मी राइट दिस थिंग, सालबाय, ट्रीटी ऑफ SALBAI, इफ यू हैव गॉट सम आइडिया. ट्रीटी ऑफ सालबाय से ये फर्स्ट एंग्लो मराठा स्ट्रगल या जो फर्स्ट फेज था वो खत्म हो गया था. ठीक है, इट वॉज मोर ऑर लेस एक बैलेंस सा था, इसमें कोई लंबा चौड़ा कोई हार जीत नहीं हुई थी. उसके बाद आ जाते हैं आपका इसी के टाइम में जो हम लोग वॉर निसिंग से टाइम में देखेंगे, तो सेकंड एंग्लो मैसूर वॉर आ जाती है. नाउ व्हाट अबाउट द सेकंड एंग्लो मैसूर वॉर. इस पर्टिकुलर वॉर में शायद आप लोगों को पता होगा, मस्ट हैव रेड दिस थिंग गाइस, कि ये जो पर्टिकुलर वॉर थी दिस वॉज देयर, शुरुआत हुई थी इसकी ड्यूरिंग द टाइम ऑफ हैदर अली. और उसके बाद बीच में ही हैदर अली की डेथ हो गई थी और इस लड़ाई में उसके बाद उनके बेटे टीपू सुल्तान ने ज्वाइन कर लिया था. You might be knowing this thing, the second Anglo-Mysore war. ये सब चीजें guys आपको थोड़ा सा डिटेल में अलग से पढ़नी होंगी. अभी तो हम यहाँ पर सिर्फ क्रॉस रेफरेंसेस दे रहे हैं. इन क्रॉस रेफरेंसेस से एटलीस्ट यू विल बी एबल टू रिमेंबर अ फ्यू थिंग्स, आपको याद रहेंगी कुछ चीजें और शायद आपको एक रिविजन के तौर पर भी थोड़ा सा वर्क करेगा. तो सेकेंड Anglo-Mysore war, who was the winner of the second Anglo-Mysore war, अगर आप पढ़ोगे कभी तो इट वॉज एन इनडिसाइसिव वन. कोई भी ना जीता था ना हारा था, बिकॉज पहली जो मैसूर वॉर थी, फर्स्ट एंग्लो मैसूर वॉर वॉज वन बाय द मैसूर, यानी कि हैदर अली ने जीता था. सेकेंड वन न्यूट्रल रही थी.
थर्ड और फोर्थ वन में ऑब्वियसली टीपू सुल्तान वॉज डिफीटेड, यू माइट बी नोइंग. तो सेकेंड एंग्लो मैसूर वॉर वॉज फॉट ड्यूरिंग द टाइम ड्यूरिंग द टेन्योर ऑफ वॉरन हेस्टिंग्स. राइट एब्सोल्यूटली. यू आर टॉकिंग अबाउट ट्रीटी ऑफ सालबाई विवेक. आंसर इज यस विवेक, ट्रीटी ऑफ सालबाई के लिए वाली बात अप्लाई होती है एब्सोल्यूटली. विनय हैज रिटन समथिंग, ही सेज दैट ड्यूअल सिस्टम इज लाइक अ लीच विच सक द ब्लड ऑफ इंडियन मासेस एंड डिप्राइव देम फ्रॉम एसेंशियल्स फॉर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट. विनय हैज अ वंडरफुल वंडरफुल पॉइंट गाइस. विनय इज बैक विद हिज फुल फ्लो. एग्जैक्टली एग्जैक्टली मनीष विल टॉक अबाउट दैट. हाँ, टीपू सुल्तान 1799 हम लोग अभी बात करेंगे वेलेसली के टाइम में. राइट, अगली जो चीज है गाइज, यू कैन सी ओवर हियर, दैट इज द अंडरस्टैंडिंग पार्ट. यहां पे आ रहा है इन्होंने, ब्रिटिशर्स ने इस टाइम में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल स्टार्ट करी थी. नाउ व्हाट वाज दिस एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल. इस एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल का जो फंडा था इसका यह था, इंडिया की जो ओल्ड मैन्युस्क्रिप्ट थी उन्हें कलेक्ट करना ताकि ब्रिटिशर्स को इंडिया के कल्चर के बारे में और ज्यादा पता लगा सके. दे वॉन्टेड टू नो मोर अबाउट इंडिया, इंडिया एंड इट्स कल्चर. सो इसीलिए एशियाटिक सोसाइटी को स्टार्ट करा गया था. इसमें दे यूज टू कलेक्ट द ओल्ड मैन्युस्क्रिप्ट, इंडिया की पुरानी मैन्युस्क्रिप्ट जो संस्कृत मैन्युस्क्रिप्ट थी उन्हें काफी कलेक्शन होता था. दे एक्चुअली वॉन्टेड टू नो मोर अबाउट द, एक टर्म आता है इसमें माइट बी रिमेम्बरिंग, ओरिएंटल रिसर्च. ओरिएंटल मतलब होता है समथिंग रिलेटेड टू एशिया. प्राइमरीली अगर हम इंडिया के सेंस में बात करें तो ओरिएंटल वर्ड यूज होता है, इंडिया के बारे में और जानना. दे वॉन्टेड टू नो मोर अबाउट इंडिया. तो इसीलिए इस पर्टिकुलर सोसाइटी की स्टैब्लिशमेंट करी गई थी ड्यूरिंग द टाइम ऑफ वॉरन हेस्टिंग्स, जिसमें कि इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा गया था बाय विलियम जोन्स. दिस वॉज द गाय हु प्लेड एन इंपॉर्टेंट रोल. विलियम जोन्स एक्चुअली मैनिपुलेट एंड ट्रांसलेट किशन. एग्जैक्टली इन जो इंडिया के टेक्स्ट थे, जो संस्कृत टेक्स्ट था, उसका ट्रांसलेशन होना था विद अ बिट ऑफ मैनिपुलेशन. उसे हम लोग अवॉइड नहीं कर सकते. एक्चुअली देखा जाए तो कहीं ना कहीं मैनिपुलेशन वाले एस्पेक्ट्स प्रोबेबली रहे होंगे. दिस विलियम जोन्स गाय वाज अ लिंग्विस्ट और ये सुप्रीम कोर्ट में एक प्यूनी जज भी हुआ करते थे. अगर आप इनके बारे में डिटेल्स कभी जानना चाहो अबाउट मिस्टर विलियम जोन्स, हु इज कंसिडर्ड अ को फाउंडर ऑफ एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल. नाउ ये वो टाइम था जब इंडियन बुक्स का काफी सारा ट्रांसलेशन भी हुआ था. तो इफ यू कैन सी, वॉरन हेस्टिंग्स ने खुद ने इंट्रोडक्शन लिखा था, फर्स्ट इंग्लिश ट्रांसलेशन गीता का जो हुआ था, भागवत गीता का जो फर्स्ट इंग्लिश ट्रांसलेशन था. नाउ कैन यू सी द नेम ऑफ द गाय गाइस. हाँ, दिस इज चार्ल्स विल्किंस. ही वॉज द वन हु एक्चुअली ट्रांसलेटेड गीता इंटू या भागवत गीता इंटू इंग्लिश. तो उसका इंट्रोडक्शन पार्ट वॉज गिवन बाय या रिटन बाय वॉरन हेस्टिंग्स. राइट, दिस इज वन ऑफ द पॉइंट. देन अभी क्या हो गया, धीरे धीरे कुछ और भी चीजों में इन्होंने डेवलपमेंट करना स्टार्ट करा. एक पर्टिकुलर चीज आ रही है इंडिया में जो ब्रिटिशर्स ने अपनी तरफ से मदरसा स्टार्ट करा था. द फर्स्ट मदरसा स्टार्टेड बाय द ब्रिटिशर्स, इट वॉज द कैलकटा मदरसा. कैलकटा मदरसा इसी टाइम में स्टार्ट होता है गाइस, ड्यूरिंग द टेन्योर ऑफ वॉरन हेस्टिंग्स. मदरसा, आई होप यू हैव गॉट सम आइडिया. उस टाइम में मदरसा जो होते थे उनका ऑब्जेक्टिव रिलीजियस लर्निंग ही था सिर्फ. मदरसाज के भी अलग अलग कैटेगराइजेशन है, बट प्राइमरीली मदरसाज एट दैट टाइम वॉज प्राइमरीली टू प्रमोट या गो फॉर द रिलीजियस एजुकेशन इन मुस्लिम्स. ठीक है, इसी को बाद में जो है कैलकटा आलिया मदरसा के नाम से भी जाना जाता है. दिस वन ऑफ द पॉइंट्स. एक और चीज, इसी टाइम में ब्रिटिशर्स ने अपनी तरफ से स्टेट मैनेज एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन स्टार्ट करने का और भी एफर्ट करा था. स्टेट मैनेज एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस. नाउ स्टेट मैनेज एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में एक और इंस्टीट्यूशन अगर आप देख रहे हैं गाइस, द नेम ऑफ दिस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन इज द नेम ऑफ दिस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन इज संस्कृत कॉलेज विच वॉज स्टार्टेड एट वाराणसी. ये संस्कृत कॉलेज वाराणसी में स्टार्ट हुआ था. हम फिर बता रहे हैं इसका ऑब्जेक्टिव यही था कि किसी भी तरीके से इंडिया के कल्चर को जानना, बिकॉज अगर ये एक बार इंडिया के कल्चर को जानेंगे तो ही लॉन्ग टाइम तक इंडिया में राज कर सकते थे. तो इन ऑर्डर टू रूल ओवर इंडिया दे हैड टू नो अबाउट इंडिया, एंड इन ऑर्डर टू नो अबाउट इंडिया दे वांटेड टू गो अबाउट द रिलीजियस टेक्स्ट ऑफ इंडिया, प्लस दे वांटेड टू इम्पार्ट दिस पर्टिकुलर रिलीजियस एजुकेशन ऑल्सो, ताकि उसमें कहीं ना कहीं अपना इंटरफेरेंस रख सके. That was why these things were happening. चाहे मदरसा स्टार्ट करने वाली बात हो, चाहे संस्कृत कॉलेज स्टार्ट करने वाली बात हो, ये सब उसी चीज का पार्ट एंड पार्सल था.
यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस पर्टिकुलर पॉइंट गाइज, आई होप आपको समझ में आ रहा है हम लोग क्या बात कर रहे हैं. राइट, नेक्स्ट इसमें जो चीज आ रही है, इफ यू कैन सी द एक्ट ऑफ 1781. नाउ एज आई हैव टोल्ड यू, ये सारे एक्ट वगैरह आपको अलग से भी हम कराएंगे, अलग से एक पूरा एक सेक्शन आने वाला है, ऑल द इंपॉर्टेंट एक्ट्स, एंड आई थिंक दैट विल बी देयर इन द मंथ ऑफ डिसंबर. डिसंबर में राइट फ्रॉम रेगुलेटिंग एक्ट 1773 टू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, वहां तक के पूरे एक्ट्स की पूरी जर्नी को हम लोग समझेंगे. बट फिलहाल के लिए दिस पर्टिकुलर एक्ट ऑफ 1781, इसके बारे में एक छोटा सा पॉइंट बता देते हैं. इसमें जो गवर्नर जनरल की काउंसिल हुआ करती थी और सुप्रीम कोर्ट हुआ करती थी, सुप्रीम कोर्ट जैसा मैंने आपसे बताया, सुप्रीम कोर्ट वॉज देयर इन कैलकटा एट दैट टाइम, जबकि गवर्नर जनरल की काउंसिल भी कैलकटा में बैठती थी. अब होता क्या था, दिस वॉज द टाइम जब वॉरेन हेस्टिंग्स और एलिजा इम्पे, जैसे हमने आपसे बताया सर, एलिजा इम्पे वॉज द फर्स्ट चीफ जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ कैलकटा, तो उनमें काफी कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स हुआ करते थे. तो उसी कॉन्फ्लिक्ट को खत्म करने के लिए जो एक एफर्ट पुट इन करा गया था, दैट वॉज देयर इन एक्ट ऑफ 1781. आई होप यू आर लिसनिंग टू मी, दैट्स अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एक्ट. 1781 का इस तरीके से एक्ट आ रहे हैं. हालांकि इस एक्ट के जस्ट बाद ही पिट्स इंडिया एक्ट आ गया था इन 1784, एंड यू माइट बी नोइंग ये जो 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट था, दिस वॉज द मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्ट बिफोर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858. आई रिपीट, प्लीज आप ध्यान से सुन लीजिएगा, आई रिपीट दिस पर्टिकुलर पॉइंट, दिस पिट्स इंडिया एक्ट ऑफ 1784 वॉज द मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्ट बिफोर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट ऑफ 1858. क्यों भला? क्योंकि इसमें प्रॉपर तरीके से दो चीजें उन्होंने सेटअप करी थी. सबसे पहली चीज गाइस, 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट था, अभी हम लोगों ने डिस्कस करा, उसमें बनाया गया था कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स. कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, दिस कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स यूज्ड टू बी 24 मेंबर्ड, जबकि 1784 का जो पिट्स इंडिया एक्ट था, इसमें इन्होंने क्रिएट करा था बोर्ड ऑफ कंट्रोल. बोर्ड ऑफ कंट्रोल, ये जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल था, दिस वॉज अ सिक्स मेंबर्ड बॉडी. इस सिक्स मेंबर्ड बॉडी में खास बात यह थी कि इसमें पूरी तरीके से ब्रिटिशर्स के जो पार्लियामेंटेरियंस थे और मिनिस्टर्स थे, वो इसमें इन्वॉल्व थे. अब इस पिट्स इंडिया एक्ट 1784 ने क्या कहा कि जो भी पॉलिटिकल एक्टिविटीज होंगी, पॉलिटिकल अफेयर्स होंगे, दे वुड बी मैनेज्ड बाय दिस बोर्ड ऑफ कंट्रोल. जबकि जो कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं, डायरेक्टर्स हैं, यानी कि ये जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर वाला फंडा होगा 24 मेंबर, दे वुड बी मैनेजिंग ओनली द कमर्शियल फंक्शंस. ये कमर्शियल एक्टिविटीज के लिए हो जाएंगे, जबकि पॉलिटिकल अफेयर्स के लिए बोर्ड ऑफ कंट्रोल हो जाएगा. सो दिस वॉज अ प्रॉपर, क्या कह सकते हैं आप, सेग्रीगेशन ऑफ पावर सिस्टम विच वॉज इंट्रोड्यूस्ड बाय द पिट्स इंडिया एक्ट ऑफ 1784. और यह सिस्टम कंटिन्यू करा था टिल 1858. शायद आप लोगों को पता होगा गाइस, इन द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858, ये दोनों जो COD है और BOC है, यानी कि कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स और बोर्ड ऑफ कंट्रोल, ये दोनों के दोनों खत्म कर दिए गए थे, अबॉलिश कर दिए गए थे, और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और इंडिया काउंसिल क्रिएट करी गई थी. विल डिस्कस दैट पर्टिकुलर थिंग, ठीक है. दैट वॉज देयर इन द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858. उससे पहले तक, राइट फ्रॉम 1784 टिल 1858, दिस कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स एंड बोर्ड ऑफ कंट्रोल वाला फंडा कॉन्टिन्यूड. आई होप यू वुड रिमेंबर दिस पिट्स इंडिया एक्ट ऑफ 1784. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. हा, या सॉर्ट ऑफ अ डबल गवर्नमेंट बट विद क्लियर कट डिमार्केशन ऑफ पावर्स. बिंदु, डिमार्केशन ऑफ पावर्स बिल्कुल क्लियर कट रखी गई थी कि कमर्शियल एक्टिविटीज के लिए कोर्ट ऑफ डायरेक्टर रहेंगे, यानी कि पॉलिटिकल, जबकि पॉलिटिकल अफेयर्स के लिए इट विल बी बोर्ड ऑफ कंट्रोल्स विच वॉज सिक्स मेंबर्ड बॉडी. ठीक है गाइस, ये बेसिक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं. आई होप यू कैन सी देम एंड यू वुड रिमेंबर देम. ये छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, ध्यान रखना. दिस इज ऑल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. उसके बाद एक छोटा सा पॉइंट है, रोहिल्ला वॉर, रोहिलखंड वाले एरिया को. रोहिलखंड ऑब्वियसली जो आपका नॉर्थ सेंट्रल जो यूपी वाला पार्ट है, वो सारा एरिया इन्होंने एक्वायर कर रहा था. ये सारा टाइम वो था जब ब्रिटिशर्स यूज टू एक्वायर वेरियस टेरिटरीज इन इंडिया. ये सारा एनेक्सेशन उसी टाइम में नवाब ऑफ अवध को करवा दिया था इन्होंने, और बाद में नवाब ऑफ अवध से सब कुछ इन्होंने अपने पास ले लिया था. ये सब चीजें बड़ी कॉमन भी उन दिनों हुआ करती थी. विल आई जस्ट गिव मी अ सेकंड, लास्ट पॉइंट हम बता दें, देन विल बी गोइंग अबाउट दिस. अगली चीज, इंपीचमेंट प्रोसीडिंग्स. नाउ इंपीचमेंट यानी कि महाभियोग के सेंस में इसमें बात है गाइस. दिस पर्टिकुलर गाय वॉरेन हेस्टिंग्स, इनके ऊपर एक्यूजेशन था
कि इन्होंने काफी सारी ब्राइब वगैरह ली थी यहां पर और पैसा वैसा कमा के गए थे, विच इज एक्चुअली नॉट एग्जैक्टली रॉन्ग अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी. हम एनसीईआरटी के हिसाब से बोलेंगे, बहुत ज्यादा बोलेंगे तो ऑब्वियसली द फैमिली मेंबर्स ऑफ मिस्टर वॉरेन हेस्टिंग्स माइट सू मी. बट अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी एंड वेरियस बुक, इट इज क्लियरली सेड दैट मिस्टर वॉरेन हेस्टिंग्स वॉज समवेयर और द अदर इन्वॉल्व्ड इन सम डील्स इन विच ही शुड नॉट हैव बीन इन्वॉल्व्ड. क्या होता था उन दिनों जमींदारों के लिए, खासकर इन्होंने जमींदारी में काफी इंटरेस्ट लिया था, क्योंकि जमींदारी का मतलब क्या होता था, जमींदारों का मतलब होता था कि लैंड रेवेन्यू के कलेक्शन में अपना रोल प्ले करना. इन्होंने कुछ बेनामी नामों से, बेनामी आई होप यू नो व्हाट एग्जैक्टली बेनामी, यूजिंग समबडी एल्सेस नेम टू गेट अ कॉन्ट्रैक्ट. तो वो कॉन्ट्रैक्ट इन्होंने अपने पास लिए थे किसी और नाम से. वॉरेन हेस्टिंग्स का नाम एक्चुअली आता है, सो इसीलिए इनके ऊपर इंपीचमेंट के आरोप लगे थे, मतलब इनके ऊपर करप्शन के आरोप लगे थे एंड इंपीचमेंट प्रोसीडिंग्स चली थी. वो बात अलग है कि बाद में इन्हें एक्विट कर दिया गया था, बरी कर दिया गया था, बट दैट्स एक्चुअली अ डॉक्यूमेंटेड पार्ट कि ही हैड अ रोल टू प्ले इन सम सॉर्ट ऑफ अनस्क्रिपुलस एक्टिविटीज. ठीक है, आई होप यू आर लिसनिंग एंड आई होप यू आर एबल टू गेट द पॉइंट. विनय का एक पॉइंट ले लेते हैं. विनय हैज रिटन समथिंग. Vinay says, digging the past of nation's history becomes essential for ruling classes to suppress and dominate the masses for justifying the actions against them. Yeah, absolutely. I think this particular point has been said by Vinay with reference to the British policies during the 18th and the 19th century. Wo Indians ko samajhne ki, India ki history ko samajhne ki koshish se le kar rahe the, so that they can dominate and they can justify their actions, whatever they were to take. Absolutely right. विवेक, राइट देयर. आई होप विनय, सॉरी, आई होप सब लोग सुन रहे हैं, बात को समझ रहे हैं. तो दिस वॉज अबाउट वॉरेन हेस्टिंग्स. प्राइमरली सारे पॉइंट्स हमने कवर करने की कोशिश करी है, बट देयर माइट बी, या इट वॉज नॉट एडम बर्क, इट वॉज एक्चुअली एडमंड बर्क, शशांक एडमंड बर्क. ठीक है, बर्क की स्पेलिंग आप ठीक कर लीजिएगा, EDMUNDBURKE. राइट. एडमंड बर्क वॉज द वन जिन्होंने एक्यूज करा था वॉरेन हेस्टिंग्स को, इफ यू आर टॉकिंग अबाउट दिस. नो किशन, सुसाइड से इन्होंने नहीं करा था. आई थिंक यू आर गेटिंग कंफ्यूज विद रॉबर्ट क्लाइव. आई थिंक आप रॉबर्ट क्लाइव से कंफ्यूज कर रहे हो. रॉबर्ट क्लाइव कमिटेड सुसाइड, इन्होंने सुसाइड नहीं करा था. ठीक है किशन, आई होप यू आर लिसनिंग टू मी. वो रॉबर्ट क्लाइव थे. ठीक है, और उसके लिए भी रीजन आ जाता है जो उन्होंने सुसाइड करा था रॉबर्ट क्लाइव ने. प्रोबेबल रीजन जो मानते हैं हिस्टोरियंस, बिकॉज ही हैड अ लॉट ऑफ पेन इन द गॉल ब्लैडर. उनके गॉल ब्लैडर में स्टोन्स हो गए थे, पथरी इन गॉल ब्लैडर, तो उसकी वजह से ही वेंट इनटू सम डिप्रेशन. कहते हैं ही गॉट एडिक्टेड टू ओपियम एंड अदर सच थिंग्स. इस तरह की चीजें आप लोगों ने शायद पढ़ी होंगी. सो दिस इज अबाउट वॉरेन हेस्टिंग्स. राइट, द नेक्स्ट गवर्नर जनरल वी कम अक्रॉस इज Cornwallis, Lord Cornwallis. Now Cornwallis से पहले भी कुछ टाइम के लिए, guys, there was a Governor General for some time, and that particular Governor General was Sir John Macpherson. अगर आपको इसके बीच में थोड़ा सा periods के लिए for a few months, Sir John Macpherson became the Governor General of Bengal. क्योंकि उनके time में, yeah, Vikrant, absolutely. तो क्योंकि उनके टाइम में बहुत ज्यादा क्या कह सकते हैं, इंपॉर्टेंट इंसिडेंट्स नहीं थे, तो दैट्स व्हाई आई हैव नॉट इंक्लूडेड द नेम ऑफ मैकफर्सन. नॉर्मली बुक्स में भी आपको मैकफर्सन का नाम नहीं मिलेगा, इसीलिए. सो वी जंप ऑन टू लॉर्ड कॉर्नवालिस. नाउ कॉर्नवालिस के लिए जो दो तीन चीजें हैं अंकित, इट वॉज नॉट जस्ट द सिविल सर्विसेज, बल्कि पुलिस रिफॉर्म्स एंड जुडिशियल रिफॉर्म्स. आई रिपीट, पुलिस रिफॉर्म्स, जुडिशियल रिफॉर्म्स और सिविल सर्विसेज रिफॉर्म्स, इन तीनों के लिए जिस पर्टिकुलर पर्सन का नाम आता है वो है लॉर्ड कॉर्नवालिस, विदाउट एनी इफ एंड बट. तीनों के लिए, यस, ही इज कॉल्ड द फादर ऑफ सिविल सर्विसेज बिकॉज द वेज इन विच सिविल सर्विसेज वॉज रिफॉर्म, डेफिनेटली. बट बाकी तीनों चीजों के लिए भी, मतलब बाकी दोनों चीजों के लिए भी नाम ध्यान रखना, जुडिशियल रिफॉर्म्स एज वेल एज पुलिस रिफॉर्म्स. ठीक है, नाउ रिफॉर्म्स की अगर हम बात करें, इन सब चीजों की बात करें, एक छोटा सा पॉइंट आई वुड लाइक टू शेयर विद यू. वेयर इज माई मार्कर? या देयर इज माई मार्कर. या मार्कर बहुत जल्दी खो जाता है, दिस पॉइंट इज लॉस्ट. एनीवेज, एक पर्टिकुलर चीज आप देखेंगे गाइस, यूरोपियनाइजेशन ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी. नाउ व्हाट एग्जैक्टली दिस यूरोपियनाइजेशन मींस? उस टाइम में शायद आप लोगों को पता होगा, जो भी हाई ऑफिशियल्स थे, ये जो कॉर्नवालिस था, ही वॉज डीपली रेसिस्ट, जबरदस्त रेसिस्ट था ये बंदा. जो भी इंपॉर्टेंट
ऑफिसेस हुआ करते थे, हाई ऑफिशियल्स हुआ करते थे जो इंडियंस थे, उन सबको इसने कर दिया था डिसमिस। उन्होंने कहा जितनी भी पोस्ट होंगी जिनमें कि 500 पाउंड अ ईयर से ज्यादा की सैलरी है, उन सबको उसने कहा देवर टू बी रिजर्व फॉर यूरोपियंस ओनली। दैट वॉज द मेन फंडा रिगार्डिंग दिस पर्टिकुलर गाय कॉर्नवालिस। यस ही इंट्रोड्यूस्ड अ फ्यू रिफॉर्म्स बट द प्रॉब्लम वॉज यूरोपियनाइजेशन डीपली रेसिस्ट दिस पर्टिकुलर गाय वॉज, और सब कुछ इन्होंने रिजर्व कर दिया गया था फॉर द यूरोपियंस ओनली। दैट वॉज द मेन प्रॉब्लम। अदरवाइज अगर देखा जाए तो रिफॉर्म्स गलत नहीं थे, बट द वे इन विच दीज पर्टिकुलर रिफॉर्म्स वर बींग इंट्रोड्यूस, ये गाइस ये बिल्कुल सही नहीं था। आई होप यू कैन अंडरस्टैंड। इनफैक्ट अगर हम लोग इसी से रिलेटेड एक छोटा सा पॉइंट डिस्कस करें, इस टाइम में सैलरीज जो होती थी कलेक्टर की, जो एक सैलरी हुआ करती थी उन दिनों, दैट यूज टू बी, अगर हम रुपीज में बात करें, इट यूज टू बी समवेयर नियर 1500 रुपीज, समवेयर नियर 1500 रुपीज पर मंथ एट दैट टाइम। आई एम टॉकिंग अबाउट 1790s गाइस। प्लस 1% कमीशन भी होता था, 1% कमीशन जो भी रेवेन्यू कलेक्ट होता था डिस्ट्रिक्ट से, उसका 1% यूज टू बी द कमीशन ऑल्सो। तो ये इतना जबरदस्त था और ये माना जाता था एट दैट पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम, दिस इज द हाईएस्ट पेड सर्विसेज इन द वर्ल्ड, सबसे ज्यादा पेड, अगर वन ऑफ द हाईएस्ट तो कम से कम कैटेगरी में आती थी उस टाइम में, इतनी इतनी सैलरीज हुआ करती थी इन लोगों की। राइट तो ये सब चीजें आएंगी। राइट देन एज आई टोल्ड यू द पुलिस रिफॉर्म्स वाला पार्ट, जो थाने वगैरह बने थे, पूरा डिस्ट्रिक्ट में थाने बन गए थे, थानों में ऑब्वियसली इंस्पेक्टर सब इंस्पेक्टर उन सब की पोस्टिंग हो गई थी, सब उस लेवल पर, ताकि पुलिस सिस्टम एक लेवल पर डेवलप हो सके। तो उसका क्रेडिट डेफिनेटली कॉर्नवालिस को जाता है। राइट बाई मिस्टेक हिज हैंड्स आर देयर इन द मेकिंग ऑफ मॉडर्न इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन। यस विवेक, बाय मिस्टेक बोलो या क्या बोलो, बट या ही वॉज रेसिस्ट, अदरवाइज द प्रॉब्लम वॉज नॉट मच, बट रेसिज्म शायद ब्रिटिशर्स एज अ रूलर जब तक वो लोग थे, या एब्सोल्यूटली शशांक, एज अ रूलर जब तक ब्रिटिशर्स थे, दे हैड दिस डीप रूटेड रेसिज्म इन साइड देम, दिस थिंग कैन नॉट बी अवॉइडेड, टू बी वेरी फ्रेंक विद यू, ये कहीं ना कहीं पार्ट एंड पार्सल रहा ब्रिटिशर्स का। एनीवेज कुछ अच्छी चीजें भी रही, हाँ कुछ अच्छी चीजें रही, फॉर एग्जाम्पल अगर आप देख रहे हैं स्लेवरी को, ही वॉज द वन हु एक्चुअली फोकस्ड ऑन दिस पार्ट कि स्लेवरी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। इसीलिए एक स्टेटमेंट भी है, इफ यू कैन सी एनीवन हु इज फाउंड एसोसिएटेड विद स्लेवरी वुड बी परसिक्यूटेड या प्रोसिक्यूटेड इन द सुप्रीम कोर्ट। तो दिस पर्टिकुलर स्टेटमेंट टेल्स अ लॉट कि स्लेवरी के लिए ही वॉज वेरी सीरियस। ऑल्दो शायद आप लोगों को पता होगा इंडिया में फाइनली जो स्लेवरी बैन करी गई थी, दैट वॉज देयर इन 1843, we'll discuss about that, हाँ हम लोग इसके बारे में भी बात करेंगे, एलन बरो के बारे में, हाँ we'll talk about this, 1843 was the year in which finally slavery was legally abolished, we'll talk, but yeah, slavery के लिए he was the one, और इनके इन steps की वजह से इंडिया में जो menace था slavery का, उसके ऊपर काफी कुछ रोक लगी थी। एक और छोटा सा point guys, right from Delhi Sultanate era, इंडिया में slavery बहुत अच्छे तरीके से डीपली एनग्रॉस्ड हो चुकी थी, राइट फ्रॉम दिल्ली सल्तनत एरा। अगर आप दिल्ली सल्तनत वाला पार्ट देखेंगे तो शायद वहीं से आपको स्लेवरी अच्छा खासा देखने को मिलेगा, दिल्ली सल्तनत स्पेशली अगर आपको याद हो अबाउट फिरोज शाह तुगलक, आपने पढ़ा होगा तो यू माइट हैव हर्ड कि उसने एक प्रॉपर डिपार्टमेंट भी बना रखा था, दीवान ए बंदागान, एंड ही हिमसेल्फ हैड अराउंड 180,000 स्लेव्स इन हिज सर्विस। इस तरह की चीजें आती है, तो स्लेवरी के लिए एक अच्छा मेजर स्टेप उठाया गया था बाय लॉर्ड कॉर्नवालिस, बट फाइनल बैन, फाइनल लेजिस्लेशन वाज पास्ड इन 1843। वी विल टॉक एलन बरो के टाइम में, लॉर्ड एलन बरो के टाइम में वो हुआ था, वी विल टॉक अबाउट दैट। राइट नेक्स्ट कुछ खास चीजें, वन अबाउट द थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर, नाउ दिस वॉज फॉट ड्यूरिंग द टाइम ऑफ कॉर्नवालिस, थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर, और शायद आप लोगों को पता होगा इस पर्टिकुलर वॉर में टीपू was defeated, और उसके बाद टीपू को एक ट्रीटी साइन करनी पड़ी थी, that was the treaty of श्रीरंगापट्टनम, I am pretty sure you probably would remember this treaty of श्रीरंगापट्टनम, और इसमें टीपू को अपनी जो भी किंगडम थी उसकी हाफ ऑफ द टेरिटरी ही हैड टू सरेंडर टू द ब्रिटिश, और उसमें ये सारी चीजें हुई थी, उसके अलावा अच्छा खासा पैसे भी उसे, वॉर इंडेमनिटी भी उसे इन करोड़, that was to be given, I think 3 crore plus
that particular indemnity, war indemnity was to be given by Tipu Sultan. ये सब चीजें थी, शायद आप लोगों को पढ़ा होगा, ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम दैट वाज साइंड इन 1792 वाज द वन इन विच टीपू हैड टू साइन दिस पर्टिकुलर ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम. ये सारे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं. और ये एक पर्टिकुलर चीज है, फर्स्ट गवर्नर जनरल टू डाई इन इंडिया. यू माइट बी नोइंग इनकी जो ग्रेव है दैट इज देयर, या अंकित एब्सोल्यूटली, उनकी जो ग्रेव है दैट इज वेरी मच देयर इन इंडिया. और ये ग्रेव आपको मिलेगी गाजीपुर में, गाजीपुर नियर वाराणसी. मयंक आज है नहीं, तो मयंक वुड हैव नोन. मयंक आई डोंट नो वेदर ही इज देयर और नॉट. गाजीपुर में इनकी ग्रेव है, हिज ग्रेव इज देयर इन गाजीपुर नियर वाराणसी ऑफ यूपी, इफ यू हैव गॉट सम आइडिया. फर्स्ट गवर्नर जनरल टू डाई इन इंडिया, आई होप यू वुड रिमेंबर दिस गाय. ठीक है, right, this is about Lord Cornwallis. I hope it is getting clear to everyone. Okay guys, the next one on your screen is Sir John Shore. Now John Shore ke liye khas baat, ye pehle civil servant the jo governor general bane the. He was actually a civil servant, right? Can we get this PDF? I am not sure Vivek, but hum ise koshish karenge kisi tarike se update section mein de sake. I need to check it out how I can share this particular PDF with you. ठीक है, now this guy Sir John Shore, अगर आपको इनके थोड़ा सा background इनके बारे में बताएं, he was a principal revenue advisor during the time of Warren Hastings. Okay Shashank, no it's okay Shashank, it's okay Shashank, welcome भाई, welcome. ठीक है, I repeat, Sir John Shore, he was a revenue advisor. और एक छोटा सा पॉइंट और आपको बारे में बताएं गाइस, जो रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन के मेजर रिफॉर्म्स हुए थे ड्यूरिंग द ब्रिटिश टाइम, रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन दैट वाज इंट्रोड्यूस्ड, या दोज वर इंट्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग द टाइम ऑफ सर जॉन शोर, क्योंकि ही वाज द रेवेन्यू एडवाइजर, तो इसीलिए रेवेन्यू सिस्टम में काफी अच्छे खासे रिफॉर्म्स इनके द्वारा लाए गए थे, हाँ, विच हेल्प द ब्रिटिश टू एस्टेब्लिश देयर सिस्टम ओवर हेयर इन इंडिया. नाउ अब इनकी जो पॉलिसी थी दैट वाज नॉन इंटरवेंशन पॉलिसी, नॉन इंटरवेंशन गाइस ध्यान से देख लेना, क्योंकि जॉन शोर के बाद आए थे वेलिसली, और वेलिसली की पॉलिसी इंटरवेंशन की पॉलिसी थी, तो इसीलिए ये नॉन इंटरवेंशन की पॉलिसी को चेंज करा गया था बाय हिज सक्सेसर लॉर्ड वेलिसली. आई होप यू आर पेइंग अटेंशन टू दिस. इसीलिए जो इनकी नॉन इंटरवेंशन पॉलिसी थी जॉन शोर की, इसीलिए गाइस निजाम, हैदराबाद के निजाम ने उस टाइम में फ्रेंच ऑफिसर्स को रख लिया था टू ट्रेन हिज आर्मी. सेम वेज मराठास ने और टीपू सुल्तान ने भी इस टाइम में फ्रेंच हेल्प लेना स्टार्ट कर दिया था. तो फ्रेंच इंफ्लुएंस इंक्रीज्ड ड्यूरिंग द टाइम ऑफ सर जॉन शोर. दैट इज व्हाई लॉर्ड वेलिसली केम अप विद द पॉलिसी ऑफ सब्सिडरी अलायंस. वी विल टॉक अबाउट सब्सिडरी अलायंस, but please remember this particular point, non intervention policy of sir john shore. theek hai, ganga prasad, actually I am taking this session today, I have got session tomorrow also. theek hai, kal bhi hamara session hai, I'll be continuing with this discussion, right ganga, I hope you are listening right there. to sir john shore ka guys, har cheez ek dusre se connected hoti hai, please you need to understand. तो क्योंकि इनकी नॉन इंटरवेंशन की पॉलिसी थी, राइट, एंड बिकॉज ऑफ दिस पर्टिकुलर पॉलिसी फ्रेंच इन्फ्लुएंस इंक्रीज्ड इन द पॉलिटिकल अफेयर्स इन इंडिया. दैट इज व्हाई लॉर्ड वेलिसली हैड टू गो फॉर दैट पर्टिकुलर पॉलिसी ऑफ सब्सिडरी अलायंस. हाँ, तो ये एक पॉइंट है, यू कैन रिमेंबर दिस, राइट राइट विनय, बस गिव मी अ सेकंड. और इसके अलावा इनका जो लास्ट पॉइंट आता है दैट वॉज द चार्टर एक्ट ऑफ 1793. Now you might be knowing about the Charter Act of 1793. Charter Act of 1793 का खास पॉइंट था कि 20 years और दिए गए थे. कंपनी से कहा गया था, ईस्ट इंडिया कंपनी से कहा गया था, आपकी जो मोनोपोली रहेगी इंडिया में ट्रेड के लिए, that would continue for the next 20 years only. क्लियर कट उन्हें एक अल्टीमेटम दे दिया गया था ट्रेड मोनोपोली का, यानी कि इन 1813 their trade monopoly was to be over. 1793, 20 years. इसीलिए चार्टर एक्ट ऑफ 1813 में their trade monopoly was taken away, because it was announced in 1793 charter act that it would be taken away after 20 years. 20 years ka isme ultimatum de diya gaya tha.
दिस इज द इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट अबाउट द चार्टर एक्ट ऑफ 1793. ठीक है, नेक्स्ट आ रहे हैं हमारे सामने लॉर्ड वेलेसली. नाउ लॉर्ड वेलेसली बहुत इंपॉर्टेंट है. अगर आप टॉप थ्री गवर्नर जनरल ऑब्लिक वायसराय को देखते हैं जिसमें से यूपीएससी की ड्राफ्टिंग आती है, और वैसे भी ये पर्टिकुलर चीज इंपॉर्टेंट आ जाती है फ्रॉम द ओवरऑल ब्रिटिश पर्सपेक्टिव, वो लॉर्ड वेलेसली का टेन्योर आता है. वी विल टॉक अबाउट दिस. उससे पहले एक बार हम विनय का पॉइंट ले लेते हैं, व्हाट विनय हैज सेड. ओके, विनय सेज ही ऑर्गेनाइज्ड इंडियन पुलिस ऑन स्कॉटलैंड यार्ड मॉडल instead of community policing which was deeply rooted in Indian administration, ultimately led to communication gap between masses and police. Yeah, Vinay has a logical point. I think he's talking about Cornwallis time. Absolutely right, Vinay. ठीक है, तो we'll start with Lord Wellesley. Let me have some water. We'll continue with Lord Wellesley. Right, just give me a sec. Away from Indian state's internal policy, I think you are talking about subsidiary alliance. हमें जो लग रहा है, बिंदु ने जो बोला है. खैर, anyways, Lord Wellesley के बारे में सबसे important point, obviously इनकी subsidiary alliance वाली policy, guys, ये जो particular policy थी, if you have got some idea, yeah, absolutely Vivek, most expansionist policy, इस particular policy ने बहुत सारे Indian kingdoms को हुआ क्या था गाइस. ये जो पूरी के पूरा अगर आप 18th सेंचुरी के इंडिया को देखते हो, 18th सेंचुरी इंडिया, इफ यू चेक आउट द 18th सेंचुरी इंडिया, यू विल फाइंड एन इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग थिंग. क्या चीज आती है, सबसे पहला एक पॉइंट आता है, द होल कंट्री वॉज डिवाइडेड इंटू वेरियस किंगडम्स. ठीक है, छोटे छोटे किंगडम्स हुआ करते थे उस पर्टिकुलर टाइम में. ओके सुमित, ये सारे किंगडम्स एक दूसरे से लड़ाई करा करते थे. दे हैड लाइक कॉन्फ्लिक्ट्स, माइनर कॉन्फ्लिक्ट्स विद वेरियस किंग्स, विद वेरियस रूलर्स. अब इस कॉन्फ्लिक्ट का ब्रिटिशर्स ने अपनी तरफ से फायदा उठाने की कोशिश करी. उस फायदा उठाने की कोशिश, दे ट्राई टू टेक एडवांटेज ऑफ दिस सिचुएशन. जो पॉलिसी इस पूरी सिचुएशन के लिए बेस्ट सूट करती थी, दैट वॉज दिस पर्टिकुलर सब्सिडरी अलायंस पॉलिसी. ये सब्सिडरी अलायंस की ही पॉलिसी थी जिसने इसमें हेल्प करा. इसमें खास बात यह थी कि ओवरऑल जो ब्रिटिश एक्सपेंशन था वो बहुत अच्छी तरीके से हुआ था, एंड एक्चुअली न्यू टेरिटरीज वर एडेड टू द कंपनीज पोजेशंस. जो प्रिंसली स्टेट्स हुआ करती थी ना बाद की, आपको शायद पता हो, बाद में उन्हें प्रिंसली स्टेट्स बोला जाता था, रियासतें, वो प्रिंसली स्टेट्स इंडिया में एक्चुअली जो एड करी गई थी अंडर द ब्रिटिश रूल, that was done under this particular policy of subsidiary alliance by Lord Wellesley. अब इस policy में था क्या guys? जो भी Indian rulers एक दूसरे से लड़ा करते थे, Britishers उनके पास जाते थे और उनसे कहते थे, you use our troops, आप हमारे troops को use कर लो to fight या to wage a battle, wage a war with the other warring princes. दूसरों से लड़ने के लिए आप हमारे फौजी use कर लीजिए. या Absolutely मनीष. हाँ, अब होता क्या था कि धीरे धीरे वो जो फौजी जो ब्रिटिशर्स के होते थे, जब वो किसी कहने को दोस्त इंडियन प्रिंस के टेरिटरी में जाते थे, वहां पर अपना इन्फ्लुएंस इतना ज्यादा जमाने लगते थे. बिकॉज होता क्या था, इस टाइम एक रेजिडेंट को भी रखना होता था, यानी कि रेजिडेंट का मतलब होता है यू कैन कॉल हिम एज एन एम्बेसडर. ब्रिटिशर्स का एक रेजिडेंट यानी एम्बेसडर राजा के कोर्ट में रहता था. यूज टू रिसाइड इन द कोर्ट ऑफ द इंडियन वन. ठीक है, ऑफ द इंडियन रूलर. अब ये रेजिडेंट पूरी तरीके से एक स्पाई का रोल प्ले करता था. जो भी राजा करेगा, जो भी उसके डिसीजंस होंगे, जो भी उसके ट्रीटीज होंगी, वो सब कुछ ब्रिटिशर्स को बताया करता था. ब्रिटिशर्स की फौज, द ट्रूप्स ऑफ ब्रिटिश वर ऑलरेडी देयर इन इंडिया, वो इन द टेरिटरी ऑफ द किंग. तो वो राजा के किंगडम के जो ओवरऑल राइट्स थे, जो ओवरऑल पोजेशन था, वो ग्रेजुअली शिफ्ट होके राजा के हाथ से किसके पास आ जाता था, वो चला जाता था इन द हैंड्स ऑफ ब्रिटिश रूलर्स या इन द हैंड्स ऑफ ब्रिटिश गवर्नर जनरल्स. सो दैट वाज द रियलिटी. तो ग्रेजुअली स्टेज बाय स्टेज द ब्रिटिशर्स यूज्ड टू एक्वायर
द इंडियन रूलर्स टेरिटरी। और एक और छोटा सा पॉइंट गाइस, ये जो एक्विजिशन था दैट वाज नॉट डायरेक्ट, ये डायरेक्ट रूलिंग नहीं था, इंडियन रूलर हुआ करता था, इंडियन रूलर यूज्ड टू स्टे ओवर देयर, बट ही वाज नो मोर एन इंडिपेंडेंट रूलर, ही वाज एक्चुअली मेड अ पपेट रूलर, वो पपेट रूलर के तौर पर एक्ट करा करता था। द मेन पावर, द डी फैक्टो पावर वॉज ट्रांसफर्ड इन द हैंड्स ऑफ ब्रिटिश अथॉरिटीज। ये सब्सिडरी अलायंस का सिस्टम था। एक और छोटा सा पॉइंट, सब्सिडरी अलायंस के सिस्टम के पायनियर जो माने जाते हैं, जो शुरुआत करने वाले माने जाते हैं, ड्यूप्ले। यू माइट हैव हर्ड अबाउट दिस गाय ड्यूप्ले। ड्यूप्ले वाज़ द फ्रेंच गवर्नर जनरल। ड्यूप्ले ने इंडिया में स्टार्ट करा था, बट द पर्सन हु एक्चुअली इंप्लीमेंटेड दिस पर्टिकुलर पॉलिसी मोर इफेक्टिवली, गेव टीथ टू दिस पॉलिसी, वॉज लॉर्ड वेलेस्ली। वेलेस्ली ने इस पर्टिकुलर पॉलिसी को ढंग से इंप्लीमेंट करा था, ठीक है। बट प्लीज रिमेंबर द पायनियर ऑफ दिस पर्टिकुलर पॉलिसी वॉज द फ्रेंच गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, विच वॉज ड्यूप्ले। आई होप यू वुड रिमेंबर दिस, ये ध्यान रखना गाइस, ही वॉज अ फ्रेंच गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, बट इस पॉलिसी का इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन वॉज डन बाय लॉर्ड वेलेस्ली, राइट। देन इनकी पॉलिसी में या इनकी अगर टाइम में और कुछ बात करें अपार्ट फ्रॉम द सब्सिडी अलायंस वन, ही वॉज द वन ड्यूरिंग द टाइम ऑफ विच टीपू सुल्तान वॉज डिफीटेड एंड किल्ड इन द फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर। फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर, टीपू सुल्तान की स्टोरी इन्होंने ही खत्म करी थी। द ईयर वॉज 1799 और यहां से जो मैसूर वाला एरिया था, इट वॉज ब्रॉट अंडर सब्सिडरी अलायंस। हाय अपर्णा, गुड इवनिंग, ठीक है। सब्सिडरी अलायंस में ये पर्टिकुलर एरिया यानी मैसूर का ले लिया गया था और टीपू सुल्तान को मार दिया गया था। देन द सेकंड एंग्लो मराठा वॉर इन्हीं के टाइम में हुई थी, द सेकंड एंग्लो मराठा वॉर, यू माइट बी नोइंग दिस थिंग। इसमें एक ट्रीटी आती है जस्ट बिफोर द स्टार्टिंग ऑफ दिस एंग्लो मराठा वॉर, देयर वाज दिस फेमस ट्रीटी। कौन सी है ट्रीटी? द ट्रीटी ऑफ बसीन। आपको शायद पता होगा बसीन की ट्रीटी, BASSEIN, ट्रीटी ऑफ बसीन आती है इसी पर्टिकुलर टाइम में। यू मस्ट हैव गॉट सम आइडिया, या एब्सोल्यूटली कर्नाटका नहीं, मनीष, कर्नाटिक। आपको स्पेलिंग इसकी ठीक करनी चाहिए, द आंसर इज कर्नाटिक, ठीक है, कर्नाटिक। ट्रीटी ऑफ बसीन, आपको शायद पता होगा गाइस, ब्रिटिशर्स ने ट्रीटी करी थी विद बाजीराव सेकंड। बाजीराव सेकंड से पर्टिकुलर ट्रीटी करी थी और इस पर्टिकुलर ट्रीटी से ही मराठास की जो पावर थी वो खत्म हो गई थी। ट्रीटी ऑफ बसीन, दिस वॉज अ डिसाइसिव ट्रीटी, बहुत डिसाइसिव ट्रीटी थी। प्लीज इसके डिटेल्स आप पढ़ लीजिएगा। दिस वॉज साइंड इन द ईयर 1802 बाय बाजीराव सेकंड और इसी पर्टिकुलर ट्रीटी ने खत्म कर दिया था मराठास की पावर को, राइट। एब्सोल्यूटली विक्रांत, प्लीज चेक के तहत इसे देख लीजिएगा, राइट। नेक्स्ट पॉइंट अबाउट लॉर्ड वेलेस्ली इज फोर्ट विलियम कॉलेज। आई थिंक इस बार के सिविल सर्विसेज में भी दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन वॉज देयर। फोर्ट विलियम कॉलेज कैलकटा में स्टार्ट करा गया था। दिस इज नॉट फोर्ट विलियम, दिस इज फोर्ट विलियम कॉलेज। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? जो भी ब्रिटिशर्स के सिविल सर्वेंट्स हुआ करते थे या उन पर्टिकुलर ब्रिटिशर्स को ट्रेनिंग देना, इंडिया के कल्चर को समझाना, टू मेक देम अंडरस्टैंड द ओरिएंटल कल्चर, इंडिया के कल्चर को समझाना, दैट वॉज द ओवरऑल थिंग। इंडिया के कल्चर को, ट्रेडिशन को, लॉ को, एडमिनिस्ट्रेशन को, सब कुछ समझाना। दिस वॉज दैट फोर्ट विलियम कॉलेज स्टार्टेड बाय लॉर्ड वेलेस्ली इन फोर्ट विलियम इन कैलकटा। आई होप यू वुड रिमेंबर दिस, कैलकटा में ये चीज स्टार्ट करी गई थी, विच एक्टेड एज अ सेंटर फॉर ट्रेनिंग सिविल सर्वेंट्स इन इंडिया, क्योंकि इस टाइम में सिर्फ इंडियन सिविल सर्विसेज में ओनली ब्रिटिशर्स यूज्ड टू बी देयर, तो उनको इंडिया के बारे में समझाने के लिए दे वर ट्रेन्ड ओवर हियर इन दिस पर्टिकुलर कॉलेज, फोर्ट विलियम कॉलेज। आई होप यू वुड रिमेंबर दिस, ठीक है, राइट। दिस इज अबाउट लॉर्ड वेलेस्ली, एक एक पॉइंट आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। एब्सोल्यूटली मनीष, ओके, राइट। नेक्स्ट पर्टिकुलर पर्सन जो आते हैं इन लाइन, दैट वॉज जॉर्ज बार्लो। अब जॉर्ज बार्लो के लिए भी अगेन एक पर्टिकुलर पॉलिसी आ रही है, द पॉलिसी ऑफ नॉन इंटरवेंशन। एज यू कैन सी, नॉन इंटरवेंशन विद प्रिंसली स्टेट्स।
यानी कि कुछ कुछ इनकी जो पॉलिसी आएगी दैट वॉज समथिंग लाइक सर जॉन शोर्स पॉलिसी, जैसे जर्ज जॉन शोर की पॉलिसी थी नॉन इंटरवेंशन, सेम वेज जॉर्ज बार्लो की भी पॉलिसी आ रही है नॉन इंटरवेंशन, राइट। नाउ इन दिस पर्टिकुलर पीरियड 1805 से 1807, आपको ये 10 इयर्स इनके ध्यान नहीं रखने हैं, बट यू नीड टू रिमेंबर देम थ्रू देयर इंपॉर्टेंट इंसिडेंसेस। इंपॉर्टेंट इंसिडेंस है म्यूटिनी एट वेल्लोर, वेल्लोर नियर चेन्नई, प्रेजेंट डे चेन्नई, वहां पर म्यूटिनी हुई थी इन द ईयर 1806। नाउ व्हाट वाज दिस म्यूटिनी ऑल अबाउट गाइस, ये घटना है जुलाई की, द इवेंट इज द इवेंट हैपेंड ऑन जुलाई 10th 1806, 10 जुलाई 1806 की घटना है। फर्स्ट इंस्टेंस, दिस इज कंसिडर्ड टू बी द फर्स्ट इंस्टेंस ऑफ अ लार्ज स्केल एंड वायलेंट म्यूटिनी बाय इंडियन सिपॉयज ऑफ ईस्ट इंडिया कंपनी। बड़े लेवल पर पहली बार जो इंडियन सिपॉयज ने म्यूटिनी करी थी गाइस, दैट वाज दिस पर्टिकुलर म्यूटिनी एट वेल्लोर। नाउ व्हाट वाज द रीजन, व्हाट वाज द इमीडिएट कॉज, वैसे तो बहुत सारे कॉजेस थे, लॉन्ग टर्म कॉजेस तो थे, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट आ जाता है रेशियल अब्यूज, रेशियल अब्यूज करा जाता था इंडियंस को, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन वॉज देयर, बट इसका इमीडिएट कॉज जो था दैट वॉज द चेंज इन द ड्रेस कोड, ड्रेस कोड में चेंज करा गया था। यू माइट बी रिमेम्बरिंग, हम लोगों ने इसे क्लास में डिटेल में डिस्कशन भी करा था, या विनय, इसमें एक लेदर लेदर का इनको एक हैट दिया गया था, एंड दैट पर्टिकुलर हैट रिजेंबल्ड दैट पर्टिकुलर हैट या कॉकेट, कॉकेट की स्पेलिंग आई थिंक आपने गलत लिखी है, COCADE होना चाहिए आई थिंक द कॉकेट स्पेलिंग। एनीवेज, इसमें इंपॉर्टेंट बात यह थी, सिर्फ हैट का मुद्दा नहीं था, हिंदूज जो है दे वर नॉट सपोज टू हैव दैट तिलक ऑन देयर फोरहेड व्हाइल ऑन ड्यूटी, हिंदूज को तिलक लगाने को मना करा गया था, यू आर नॉट सपोज टू हैव दोस पर्टिकुलर तिलक्स ड्यूरिंग ड्यूटी, एंड मुस्लिम्स हैड टू शेव एंड हैड टू कीप देयर मुस्टैश ट्रिम्ड, दैट वाज द बेसिक थिंग, हिंदूज वर नॉट सपोज टू हैव तिलक, मुस्लिम्स हैड टू शेव प्लस दे हैड टू हैव ट्रिम्ड मुस्टैश, दिस वॉज दैट पर्टिकुलर थिंग। राउंड हेड वाला फंडा अभी बात हुई थी विनय से, जैसे भी बात हुई, दे हैड टू वियर दैट राउंड हेड, एंड अब मुद्दा यह राउंड हेड से फंडा क्या है गाइस, एट दैट टाइम दैट पर्टिकुलर राउंड हेड रिजेंबल्ड इंडियन कन्वर्ट्स टू क्रिश्चियनिटी, तो उन्हें लगा कि कहीं ना कहीं रेशियल अब्यूजन अब्यूज जो हो रहा था वो एक लिमिट से आउट हो गया है, दैट वॉज वाई द सिपॉयज द इंडियन सिपॉयज ऑफ द ईस्ट इंडिया कंपनी दे रिवोल्टेड इन वेल्लोर ऑन जुलाई 10th 1806। ठीक है, अब यहां पर एक पर्टिकुलर पॉइंट आता है, या वन ऑफ द डॉटर्स ऑफ टीपू सुल्तान वॉज टू गेट मैरिड, और वहां पर जो लोग इकट्ठे हुए थे, पीपल से मतलब हिस्टोरियन से कि जो लोग इकट्ठे हुए थे यहां पर, दे एक्चुअली इंस्टिगेटेड दीज सिपॉयज टू गो फॉर म्यूटिनी, जो मैरिज में लोग आए थे, द गेस्ट इन द मैरिज फंक्शन, दे एक्चुअली इंस्टिगेटेड, दिस इज अ डॉक्यूमेंटेड पार्ट, बाकी क्या हुआ था नोबडी इज फॉर श्योर। Yeah, absolute location. The Indian people in British Army were peasants in uniform. Absolutely. Okay. So this is about George Barlow. Next आ रहे हमारे सामने Lord Minto First. Now this is Minto First. Please don't confuse him with Minto Morley reforms वाले Minto. वो Minto Second थे. This was Minto First. हाँ, he was there from 07 to 1813. Now इस time में इंपॉर्टेंट इवेंट्स को अगर हम देखें, द फर्स्ट इंपॉर्टेंट इवेंट इज द ट्रीटी ऑफ अमृतसर विद महाराजा रणजीत सिंह। ये बहुत इंपॉर्टेंट ट्रीटी थी गाइस उस पर्टिकुलर टाइम में, बिकॉज इस पर्टिकुलर ट्रीटी की इंपॉर्टेंस क्या आती है, आप इस बात को समझना, क्यों ये ट्रीटी उस टाइम में करी जा रही थी। ऐसा लग रहा था ब्रिटिशर्स को कि रशिया जो है वो इंडिया पे इन्वेजन कर सकता है। ओके विनय, जस्ट गिव मी अ सेक, हाँ विनय, जस्ट गिव मी अ सेक, ऐसा लग रहा था रशिया कुड इन्वेड इंडिया, सो दैट इज वाई द ब्रिटिशर्स वर ट्राइंग टू सेफ गार्ड द नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर ऑफ देयर टेरिटरी। ब्रिटिश इंडिया का नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोटेक्ट करना चाहते, सेफ गार्ड करना चाहते, बाय कीपिंग अफगानिस्तान एज अ बफर टेरिटरी, अफगानिस्तान को बफर टेरिटरी के लिए वो क्रिएट करना चाहते थे, सो दैट अफगानिस्तान पर किसी का भी डायरेक्ट कब्जा ना हो और ब्रिटिशर्स का इंफ्लुएंस रहे ओवर अफगानिस्तान। ठीक है, तो इसीलिए उस अफगानिस्तान वाले एरिया को स्ट्रेंथन करने के लिए अफगानिस्तान के आसपास वाली टेरिटरीज को ब्रिटिशर्स
मजबूत करना चाहते थे, और इसीलिए क्योंकि महाराजा रणजीत सिंह वो आज की डेट का जो प्राइमरीली जो पाकिस्तान वाला पार्ट है, यूज्ड टू बी अ रूलर ऑफ दैट पर्टिकुलर प्लेस, तो यहां पर इन्होंने महाराजा रणजीत सिंह के साथ ट्रीटी करी थी. दिस इज कॉल्ड द ट्रीटी ऑफ अमृतसर. इस पर्टिकुलर ट्रीटी में फंडा यही था कि जो सतलज रिवर है उसे बेस मान लिया गया था, और यह कर दिया गया था सतलज रिवर वुड बी द ईस्टर्न बाउंड्री ऑफ द टेरिटरी ऑफ महाराजा रणजीत सिंह. हाँ, जो भी प्रॉपर वहां तक ही, जो अगर आप आज सतलज को देखेंगे तो सतलज का नॉर्थ और वेस्ट का एरिया वुड बी ऑफ महाराजा रणजीत सिंह, जबकि सतलज का साउथ और ईस्ट का एरिया वुड बी द टेरिटरी ऑफ ब्रिटिशर्स या ब्रिटिश इंडिया. दिस वॉज ट्रीटी ऑफ अमृतसर विच वॉज साइंड बाय लॉर्ड मिंटो फर्स्ट विद महाराजा रणजीत सिंह. प्लीज रिमेंबर दिस थिंग. इस पर्टिकुलर ट्रीटी को साइन करा गया था बाय लॉर्ड मेटकाफ. हाँ, मिंटो की तरफ से लॉर्ड मेटकाफ वॉज द वन हु साइंड दिस पर्टिकुलर ट्रीटी. मेटकाफ, एम ई टी सी ए एल एफ, यू विल रिमेंबर द नेम. अभी हम लोग इनके बारे में और पढ़ेंगे. आई होप यू वुड रिमेंबर द नेम लॉर्ड मेटकाफ. या राइट, सो दिस इज दैट पर्टिकुलर थिंग. यू वुड रिमेंबर दिस. सिस सतलज बाउंड्री, माई प्रीवियस पॉइंट. ओके विनय, हम पढ़ रहे हैं आपका पॉइंट. आई होप इट इज गेटिंग क्लियर. ट्रीटी ऑफ अमृतसर 1809. या किशन, दैट वुड बी इन 1840s. दैट वुड बी इन 1840s. ठीक है. या एग्जैक्टली. ठीक है. और नेक्स्ट पॉइंट इनका, चार्टर एक्ट ऑफ 1813, एज वी डिस्कस अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने डिस्कस करा था. हाँ, इन दिस चार्टर एक्ट ऑफ 1813 फाइनली द मोनोपोली ऑफ द ब्रिटिश वॉज गॉन. यस बिंदु, विल डिस्कस मोनोपोली ऑफ द ब्रिटिश. सिर्फ दो चीजों में मोनोपोली रह गई थी, चाय और चीन. एक्सेप्ट इन टी एंड ट्रेड विद चाइना द मोनोपोली रिमेंड. अदरवाइज जो मोनोपोली थी ईस्ट इंडिया कंपनी की, दैट वॉज गॉन. दैट वॉज इंपॉर्टेंट. और शायद इसमें एक और पॉइंट, जस्ट टू मेक यू रिमेंबर, बाकी डिटेल्स वुड बी देयर लेटर ऑन. 1 लाख रुपीज पर एनम की अमाउंट मार्क कर दी गई थी, पर एनम, प्लीज रिमेंबर, ताकि इंडियंस को एजुकेशन दी जा सके. वो बात अलग है. दिस पर्टिकुलर अमाउंट वॉज नॉट रिलीज फॉर द नेक्स्ट 10 ईयर्स. ठीक है, 10 साल तक वो अमाउंट रिलीज नहीं करी गई थी. बट यस, उसने कहा गया था इन द चार्टर एक्ट ऑफ 1813 that we are gonna spend 1 lakh rupees per annum for the education of Indians. ठीक है guys, this was Minto first. Let me just read what Vinay said over there. Vinay वाले point को एक बार हम देख लेते हैं guys. Just give me a sec. Vinay ने बोला, my previous point, I'll go through the previous point of Vinay. I think I have taken your point. Those who follow non-removable Britishers. My previous point, subsidiary alliance. Not sure, Vinay. I think I have already gone through your point. Yeah, Vivek. Christian missionaries were permitted to come to India and preach their religion in the Charter Act of 1813, you are absolutely right. Christian missionaries were also permitted. You are absolutely right. Vinay ko kuch point hai, Malwa region of Punjab with British and Doab and Majha region of Punjab with Ranjit Singh. Malwa region, British, Doab and Majha region with Ranjit Singh. Yes. Theek hai. Right there, guys. Right. So this is about Lord Minto first. Then the next guy was Lord Hastings. ठीक है. Now this is not Warren Hastings, guys. इसमें एक छोटा सा, I have seen people again getting confused. Please don't get confused. This is Lord Hastings. अगर इनसे related point आया, it would be Lord Hastings. ठीक है. Lord Hastings. The other one was Warren Hastings. ठीक है. Lord Hastings. Now his tenure was from 1813 to 1823. अच्छा खासा लंबा tenure है, quite a long tenure. 10 years tenure, right? Hastings का. अब इनके बारे में कुछ खास चीजें. सबसे पहला पॉइंट, इन्होंने कहा कोई नॉन इंटरवेंशन की पॉलिसी नहीं करेंगे. हम लोग इंपीरियलिस्टिक पॉलिसी रखेंगे. नाउ वी विल गो फॉर इंक्रीजिंग द एरिया ऑफ द ब्रिटिश. ठीक है, उन्होंने कहा हम लोग पूरा दोबारा से एक्सपेंशन करेंगे.
यानी कि प्राइमरीली हम लोगों ने अभी पढ़ा था ड्यूरिंग द टाइम ऑफ वॉर, इसमें दिस वेलेस्ली के टाइम में द एक्सपेंशन वॉज देयर, बट आफ्टर वेलेस्ली एक्सपेंशन में थोड़ा सा कमी आई थी। हमने कहा नहीं, विल अगेन गो फॉर एक्सपेंशन, बहुत बड़े एम्पायर की तरफ हम लोग जाएंगे। तो पहले एक्सपेंशन में इन्होंने जब सबसे पहले टारगेट करा, दैट वॉज नेपाल, नेपाल को इन्होंने टारगेट करा। द ईयर वॉज 1814 टू 1816 और नेपाल को इन्होंने आराम से फिर हरा दिया था। एंड यू माइट बी नोइंग, इस नेपाल वॉर के बाद एक ट्रीटी साइन हुई थी, दैट वॉज ट्रीटी ऑफ सगौली। आई एम गोना राइट दिस थिंग, ट्रीटी ऑफ सगौली, SAGAULI, ट्रीटी ऑफ सगौली, दिस वॉज साइन। और इस ट्रीटी में क्या था गाइज, इन दिस पर्टिकुलर ट्रीटी जो भी नेपाली कंट्रोल टेरिटरी थी, जो कि आज की डेट में इंडिया में हम सेंस में बताएं तो प्राइमरली उत्तराखंड यानी कि कुमाऊं और गढ़वाल वाला एरिया प्लस शिमला वाला एरिया यानी कि हिमाचल प्रदेश वाला एरिया, दैट वॉज देयर नाउ विद द ब्रिटिश इंडिया। तो नेपाल के कंट्रोल से निकल के उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश, प्राइमरली फुल थ्रॉटल उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश का कुछ पार्ट इंडिया के पास आ गया। दिस इज एन इंपॉर्टेंट पार्ट, कुमाऊं गढ़वाल, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब प्लस इन्होंने कहा कि नेपाल जो है गड़बड़ ना करे, तो देयरफॉर अ ब्रिटिश रिप्रेजेंटेटिव वाज पोस्टेड इन काठमांडू। दिस इज एंग्लो नेपाल वॉर 1814 टू 1816। और यहीं से एक और चीज हुई थी, गोरखा का भी मिलिट्री सर्विस में रिक्रूटमेंट स्टार्ट हो गया। गोरखा, यू प्लीज रिमेंबर द टर्म, गोरखाज का जो रिक्रूटमेंट स्टार्ट होता है इन द ब्रिटिश इंडियन आर्मी, एंड यू माइट बी नोइंग अभी तक भी उनकी अपनी रेजिमेंट है गोरखाज की, वो स्टार्ट हो जाता है आफ्टर द एंग्लो नेपाल वॉर। होलकर से इसका लिंक नहीं है विक्रांत, होलकर्स थे मराठा वाले, आई थिंक आप, आई डोंट नो आप किस बारे में बात कर रहे हो, वी आर टॉकिंग अबाउट नेपाल राइट नाउ, एंग्लो नेपाल वॉर, ब्रिटिशर्स की नेपाल से लड़ाई, ठीक है, वी आर टॉकिंग अबाउट गुरखाज ओवर हियर, गुरखाज एंड होलकर्स वर डिफरेंट, होलकर्स वर फ्रॉम इंदौर विक्रांत, आई थिंक देयर इज सम कंफ्यूजन, ठीक है, राइट। और फाइनली जो मराठास का एरिया एक्वायर कर लिया गया, पेशवाशिप को एबॉलिश कर दिया गया, दैट वॉज देयर इन द थर्ड एंड द लास्ट एंग्लो मराठा वॉर, तीसरी और आखिरी एंग्लो मराठा वॉर गाइज लॉर्ड हेस्टिंग्स के टाइम में हुई थी। यू माइट बी नोइंग इफ यू रिमेंबर दिस पर्टिकुलर थिंग, बाजीराव सेकंड वॉज द पेशवा एट दैट टाइम, इट्स ओके बाजीराव सेकंड, हाँ, राइट फ्रॉम 1795, अगर आप कभी पढ़ोगे बाजीराव सेकंड के बारे में, राइट फ्रॉम 1795 टू 1818 ही वॉज द पेशवा, लास्ट मराठा पेशवा, एंड इन 1818 पर पेशवाशिप वॉज फाइनली एबॉलिश, खत्म कर दी गई थी उसके बाद पेशवाशिप। ही इज कंसिडर्ड बाय हिस्टोरियंस एज द लीस्ट कॉम्पिटेंट पेशवा, सबसे अयोग्य पेशवा के तौर पर बाजीराव सेकंड को जाना जाता है। इफ यू रिमेंबर वी ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट द ट्रीटी ऑफ बसीन विच ही साइन विद द ब्रिटिश इन 1802, इन्होंने आखिरी एक कोशिश करी थी ब्रिटिशर्स से लड़ने की, दैट वॉज द लास्ट एंग्लो मराठा वॉर विच वॉज फॉट इन 1817 टू 1819, एंड शनिवार वाला वॉज बर्नड, एब्सोल्यूटली किशन। सबसे नाइस लाइक क्लेमिंग पोजेशन ऑफ केक बाय नोटोरियस गेस्ट परचेज विद मनी स्पेंड बाय द होस्ट, यानी कि इंडियन रूलर्स, एब्सोल्यूटली विन, गुड पॉइंट रेज्ड, जिनके पास मनी नहीं थी, समथिंग मनीष इज राइटिंग समथिंग, जिनके पास, हमें नहीं पता किन के लिए कह रहे हैं, बट आई थिंक नो आइडिया एट ऑल, ठीक है। नाउ एक चीज और इसमें लिखी है, दिस टाइक टॉक्स अबाउट पिंडारीज, सप्रेशन ऑफ पिंडारीज, पिंडारीज के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं गाइस, पिंडारी एक्चुअली इज अ मराठी वर्ड, पिंडारी जो है एक मराठी टर्म है इफ आई एम नॉट रॉन्ग, एंड आई थिंक हमने इसे प्रॉपर तरीके से प्रॉपर टेक्स्ट में पढ़ा था, इट्स अ मराठी टर्म पिंडारी। ये क्या थे, एक इरेग्युलर मिलिट्री प्लंडरर्स थे,
ये एग्जैक्टली किसी एक खास सेना में नहीं हुआ करते थे, दीज पिंडारीज। अगर इनके बारे में आप पढ़ेंगे कभी तो 17th सेंचुरी से लेकर के इनकी कहानी शुरू होती है 17 से, और ये कहानी चलती है अर्ली 19th सेंचुरी तक। अर्ली 19th सेंचुरी तक ये पिंडारीज वाला पॉइंट चलता है गाइस। और इनका फाइनली जो एंडिंग हुई थी दैट वाज देयर इन अप्रोक्सीमेटली 1817 1818 ड्यूरिंग द टाइम ऑफ लॉर्ड हेस्टिंग्स। एक टाइम में ये मराठास के साथ भी थे, एक टाइम में जो बाकी बहमनी सल्तनत वगैरह हुआ करते थे उनके साथ भी थे पिंडारीज, बट बाद में दे वर एक्चुअली क्या कहना चाहिए, न्यूसेंस के तौर पर ही ज्यादा हुआ करते थे और इनसे लोग काफी ज्यादा परेशान भी होते थे। तो फाइनली इन लुटेरों का, पंडारियों का दमन कर दिया गया था, देवर एलिमिनेटेड, देवर सप्रेस्ड ड्यूरिंग द टेन्योर ऑफ लॉर्ड हेस्टिंग्स इन 1817 1818। ठीक है ना, गुरखा वर्ड जो है विवेक, ये थोड़ा सा लूजली यूज करा जाता है। गुरखा वर्ड प्राइमरली इसमें पहाड़ी लोग आ जाते हैं काफी, और जितने भी नेपाली हैं वो सारे आ जाते हैं गुरखा वर्ड। ठीक है, प्राइमरली यू कैन से दे आर सेम, बट अगर डिटेल में जाया जाएगा तो देयर माइट बी सम डिफरेंस। आई एम नॉट एग्जैक्टली श्योर द एग्जैक्ट डिफरेंस, बट आई थिंक ब्रॉडली स्पीकिंग दे आर डिफरेंट, बट इफ यू गो इन टू द डिटेल्स दे आर इन डिटेल्स में डिफरेंट है, लाइक ब्रॉडली स्पीकिंग दे आर सेम। ठीक है विवेक, राइट। हाँ ज्योति, हाँ थैंक यू, एंड सेम टू यू ज्योति, हैप्पी दिवाली टू यू टू। राइट देयर गाइस, दिस इज अबाउट लॉर्ड हेस्टिंग्स, आई होप यू वुड रिमेंबर। सप्रेशन ऑफ पिंडारी वाला पॉइंट आ गया, सारी चीजें आ गई। नेक्स्ट इज लॉर्ड एमहर्स्ट। गाइस इट इज अ फुल थ्रॉटल बॉम्बार्डमेंट ऑफ फैक्ट्स, बहुत सारे फैक्ट्स का बॉम्बार्डमेंट हो रहा होगा आपके ऊपर। यू माइट बी फीलिंग कि बहुत ज्यादा हैवी है ये टॉपिक। गाइज दिस टॉपिक इज लाइक दैट, बट आप इस बात को समझना, जिन लोगों ने इस टॉपिक को रिवाइज नहीं करा है, आई थिंक दिस डिस्कशन विच वी आर हैविंग राइट नाउ एंड द डिस्कशन विच विल बी हैविंग टुमारो, दैट विल हेल्प यू टू रिवाइज द थिंग्स। और अगर आप पहली बार इसे पढ़ रहे हो, इफ एनी बडी वॉचिंग राइट नाउ और वॉचिंग द रिकॉर्डिंग, अगर आप इसे पहली बार पढ़ रहे हैं, यू नीड टू चेक आउट द डिटेल्स इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर सिविल सर्विसेज। सिविल सर्विसेज के लिए आपको डिटेल्स जाननी चाहिए। यहां पर हम सिर्फ और सिर्फ रेफरेंसेस दे रहे हैं कि किस गवर्नर जनरल के टाइम में, टेन्योर में वॉट ऑल इवेंट्स एक्चुअली हैपेंड। आई एम सिंपली सिंपली कनेक्टिंग द डॉट्स, डिटेल्स अभी यहां पर नहीं जा रहे हैं, इट्स नॉट प्रैक्टिकली पॉसिबल फॉर मी टू गो इन टू द डिटेल्स ऑफ एवरीथिंग। सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन के लिए थोड़ा सा आपको और डिटेल में पढ़ना पड़ता है। आई होप यू आर एबल टू गेट दिस। ठीक है, नेक्स्ट आ रहे हैं हमारे सामने लॉर्ड एमहर्स्ट, गुरखा एंड आई गेस गोरखा नेपाली, आई एम नॉट श्योर अबाउट दिस विवेक, आई एम नॉट श्योर, तो इसलिए हम यस और नो कुछ भी नहीं बोलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट इज लॉर्ड एमहर्स्ट। नाउ लॉर्ड एमहर्स्ट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग विच वॉज देयर गाइस, दिस वॉज द फर्स्ट एंग्लो बर्मीज वॉर। नाउ दिस पर्टिकुलर वॉर वॉज अ वेरी एक्सपेंसिव एंड द लॉन्गेस्ट वॉर इन ब्रिटिश इंडियन हिस्ट्री। जबरदस्त एक्सपेंसिव और बहुत महंगी थी फर्स्ट एंग्लो बर्मीज वॉर। नाउ यू माइट बी नोइंग देयर वर थ्री एंग्लो बर्मीज वॉर्स। फर्स्ट वन इन 1824 टू 1826, मनीष, सेकेंड वन वॉज देयर इन 1852 ड्यूरिंग द टाइम ऑफ लॉर्ड डेलहाउजी, और तीसरी जो थी द थर्ड एंग्लो बर्मीज वॉर वॉज देयर इन 1886 ड्यूरिंग द टाइम ऑफ लॉर्ड डफरिन। ठीक है, ये तीनों के तीनों जो बर्मीज वॉर्स थी गाइस, ग्रेजुअली ब्रिटिशर्स एक्वायर्ड द होल टेरिटरी ऑफ बर्मा, बर्मा जिसे हम आज की डेट में वी कॉल इट म्यांमार, बट पूरी की पूरी ब्रिटिशर्स ने बर्मा की टेरिटरी को एक्वायर कर लिया था थ्रू दीज वॉर्स। फर्स्ट वन 24-26, देन 52,
then in 1886, you would probably remember this. I hope you would remember this. अब बर्मा के लिए एक छोटा सा पॉइंट और है. दिस इज वन ऑफ द पॉइंट्स. बर्मा इज समटाइम्स रेफर टू एज द स्कॉटिश कॉलोनी. बर्मा को आई हैव रेड दिस थिंग, इसे स्कॉटिश कॉलोनी के तौर पर भी जाना जाता है. दिस बर्मा थिंग, दिस बर्मा एरिया. प्लीज प्लीज रिमेंबर दिस. अब व्हाई वुड दिस बी कॉल्ड अ स्कॉटिश कॉलोनी? बिकॉज इसको ओवरऑल एक्वायर करने में और एडमिनिस्टर करने में स्कॉट्स प्लेड एन इंपॉर्टेंट रोल. स्कॉट्स स्कॉटलैंड के जो निवासी थे, दे प्लेड एन इंपॉर्टेंट रोल इन दिस, इन द ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन. तो इसीलिए दिस बर्मा पार्ट या म्यांमार पार्ट यूज टू बी कॉल्ड अ स्कॉटिश कॉलोनी. एंड यू माइट बी नोइंग दिस थिंग दैट फ्रॉम 1886 टू 1937 बर्मा यूज टू बी अ पार्ट of British India. ठीक है, from 1886 I repeat till 1937 Burma India का part था. It used to be a part of India or technically I should call it British India. I hope you will get this. Now इस particular war में guys there was a lot of damage. Approximately 15,000 ब्रिटिश इंडियन सोल्जर्स वर किल्ड. 15,000, दैट वॉज मैसिव. बहुत सारे अंग्रेज भी मारे गए थे, बहुत सारे म्यांमारी वाले भी, मतलब बर्मीज भी मारे गए थे, बट अनडाउटली 15,000 यूरोपियन इंडियन सोल्जर्स वर किल्ड इन दिस पर्टिकुलर थिंग. अब इसमें क्या था, कैंपेन का खर्चा भी अच्छा खासा हुआ था. तो इसीलिए इसके बाद जो ट्रीटी साइन हुई थी, द ट्रीटी वॉज द ट्रीटी ऑफ यंदाबू. If you can see the name of this treaty, Treaty of Yandabu. इसीलिए बर्मा का काफी सारा पार्ट इन्होंने ले लिया था और एक पार्ट जो ब्रिटिश को मिला था आफ्टर दिस, दैट वॉज असम. वैसे तो बहुत सारे अलग अलग टेरिटरीज आते हैं लेकिन असम वाला पार्ट इसी के साथ आपको एसोसिएटेड है. असम वॉज मेड अ पार्ट ऑफ ब्रिटिश इंडिया अंडर द ट्रीटी ऑफ यंदाबू. नाउ गोरिल्ला वॉरफेयर वाला पॉइंट मनीष ने भी लिखा और किशन ने भी लिखा. लेट मी टेल यू दिस थिंग, बर्मा जरूर ब्रिटिश इंडिया का पार्ट बन गया था गाइस, बट द बर्मीज कॉन्स्टेंटली वेज्ड वॉर अगेंस्ट द ब्रिटिश थ्रू गुरिल्ला वॉरफेयर टैक्टिक्स. गुरिल्ला वॉरफेयर की टैक्टिक्स को बर्मीज बाद में भी यूज करते रहे. यू नीड टू रिमेंबर दिस पर्टिकुलर थिंग. ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है गाइस, प्लीज रिमेंबर दिस पर्टिकुलर पॉइंट. दैट इज वाई जो मॉडरेट्स थे कांग्रेस में, आपको शायद पता होगा शुरू के 20 इयर्स मॉडरेट्स का पीरियड माना जाता है. जो मॉडरेट्स थे दे ऑलवेज वांटेड बर्मा टू बी कंसिडर्ड अ सेपरेट कॉलोनी. उसे सेपरेट कॉलोनी बनाने के लिए कहते थे. दे यूज्ड टू से दैट बर्मा शुड नॉट बी इंक्लूडेड इन ब्रिटिश इंडिया, इट शुड बी ट्रीटेड एज अ सेपरेट कॉलोनी. क्योंकि वहां पर मैनेज करने के लिए बहुत खर्चा करना पड़ता था. इट वॉज अ कॉस्टली अफेयर टू मैनेज एंड कंट्रोल बर्मा. तो इसीलिए जो खर्चा होता था, जो कॉस्ट बियर होती थी, दैट वॉज टेकन फ्रॉम इंडियन एक्सचेकर. भारत के खजाने से वो पैसा निकलता था. दैट इज वाई इंडियन नेशनलिस्ट यूज टू से दैट बर्मा शुड बी कंसिडर्ड एज अ सेपरेट कॉलोनी, नॉट एग्जैक्टली अ पार्ट ऑफ इंडियन या ब्रिटिश इंडियन टेरिटरी. इस तरह से चीज आती है. यू मस्ट बी नोइंग दिस थिंग, यू मस्ट बी एबल टू कनेक्ट दिस. We actually discussed this in detail when we were going about the modern India course. हम लोगों ने इसे पढ़ा था डिटेल में. ठीक है, this is the Treaty of Yandabu. Yes, Assam, Manipur and a lot of part of Myanmar was acquired by the British in this particular Treaty of Yandabu. ठीक है, answer is Burma. Vivek, answer is Burma, not exactly with Bhutan. ठीक है Vivek? Now, इसी के साथ guys, with the first Anglo-Burmese war, another important incident is connected. You might be knowing, and that particular incident was Barrackpore Mutiny. Barrackpore Mutiny जो है वो इसी के साथ associated है. जो इंडियन सिपाहीज थे उस टाइम में एक पर्टिकुलर चीज माने जाता था, दैट वॉज, आपको शायद पता होगा, सुना होगा आपने इन हिंदी, दैट वॉज कॉल्ड काला पानी की सजा, काला पानी टैबू. वॉट वॉज काला
पानी टैबू। नाउ काला पानी टैबू का मतलब ये था उस टाइम में स्पेशली ये वार्ड अप्लाई होती थी ऑन द ब्राह्मिन्स। हाँ, उन्हें माना जाता था उन लोगों में कि अगर हम लोग समुद्र क्रॉस करेंगे, काला पानी अगर हम लोगों ने समुद्र क्रॉस करा, सॉल्टी वाटर क्रॉस करा, तो हमारा धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, वी वुड बी आउटकास्टेड। अब होता क्या था इसमें, जब आपको बर्मा में लड़ाई लड़ने जाना है तो यू वुड हैव टू क्रॉस सी, आपको समुद्र से जाना पड़ेगा, या लॉस ऑफ कास्ट इफ द ओशन इज क्रॉस्ड। तो इसीलिए यहां के सिपाहियों ने बैरकपुर वाले एरिया में म्यूटिनी करी थी। आई रिपीट, बैरकपुर म्यूटिनी इज एक्चुअली या कैन एक्चुअली बी कनेक्टेड टू द फर्स्ट एंग्लो बर्मीज वॉर, बिकॉज दिस वॉर वॉज फॉट बिटवीन 1824 एंड 1826, वेयर एज द बैरकपुर म्यूटिनी हैपेंड इन द ईयर 1824, बिकॉज द इंडियन सिपाहीज they had to cross Bay of Bengal, they had to cross that particular salty water in order to reach Burma, which was not considered good at that time. Us time mein is cheez ko acha nahi mana jata tha. So that was this particular mutiny occurred or happened. Theek hai, that was the story at that time. Lord Amherst wala point, I hope it is getting clear to everyone. Theek hai. Now, the next one, the next important person, the next Governor General is Lord William Bentinck. Now, William Bentinck, if you can see the heading, guys, this is considered in the heading called Governor General of India. You might be knowing, from 1828, let me write this thing, from 1828 to 1833, he was the Governor General of Bengal. But from 1833 to 1835, he was the Governor General of India. तो अगर by the way आपके सामने question आए, there's a question, was the last Governor General of Bengal? The answer is William Bentinck. But who was the first Governor General of India? The answer is William Bentinck once again. Okay, I'll just have water. I'll just have some water, then I'll continue. Right? ओके, नाउ विलियम बेंटिंक के साथ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज अटैच होती है गाइस, दैट इज प्रोहिबिशन ऑफ सती। वी ऑल मस्ट हैव, यू नो, ऑल मस्ट हैव गॉन थ्रू दिस पर्टिकुलर पार्ट, प्रोहिबिशन ऑफ सती, बिकॉज ऑफ द एफर्ट्स ऑफ राजा राम मोहन रॉय। और शायद आप इसमें डेफिनेटली नाम जरूर विलियम बेंटिंक का आता है, बट द प्रॉपर क्रेडिट ऑफ दिस, हु जिन लोगों ने एक प्रेशर ग्रुप के तौर पर वर्क करा था, that was Brahma Samaj started by Raja Ram Mohan Roy 1828 mein, you might be remembering Brahma Samaj was started. To proper campaign jo tha wo Ram Mohan Roy ya Raja Ram Mohan Roy sahab ka hua karta tha. Unhone shayad aapne padha hoga, I'm pretty sure about this, aapne padha hoga, his own sister in law had been forced to commit sati. तो शायद उसकी बाद उन्होंने काफी अपना चेंजेस करे थे और वो सती के लिए उन्होंने वर्क करा था, ताकि सती वाली प्रथा को खत्म करा जा सके इंडिया से। सो फाइनली 1829 दिस सती प्रथा, द प्रोहिबिशन ऑफ सती हैपेंड। उसमें होने लगा था इस टाइम में कि इसे कल्पेबल होमिसाइड माना जाने लगा था सती को, यानी कि प्रॉपर एक मर्डर के सेंस में इसे दिया जाने लगा था, राइट? और शायद आपको पता होगा इसी पर्टिकुलर चीज को क्योंकि इसे कोर्ट में भी, या लास्ट सती फूल कवर, आई थिंक यू आर टॉकिंग अबाउट दैट राजस्थान इंस्टेंस, यस। हुआ क्या था गाइस इसमें, शायद आप ध्यान रखिएगा, इन 1830 राम मोहन रॉय वेंट टू लंडन आल्सो। 1830 में राम मोहन रॉय साहब लंडन भी गए थे, क्योंकि उन्हें पता चला था कि वहां पर कोर्ट इसे कहीं ना कहीं पलट सकती है, तो दैट्स वाई टू हैड दिस पर्टिकुलर केस एडवोकेटेड प्रॉपरली, ही वेंट ओवर देयर टू लंडन, और उसके बाद वो वापस नहीं आ पाए थे, वो बात अलग है। इन 1833 राजा राम मोहन रॉय डाइड ओवर देयर एट अ प्लेस कॉल्ड ब्रिस्टल नियर लंडन, आपको शायद याद हो, यू मस्ट हैव गॉन थ्रू ऑल दीज थिंग्स। एनीवेज, तो ये था हो गया आपका सती वाला पार्ट। द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग,
या फुल कवर की शायद स्पेलिंग, आई थिंक दिस स्पेलिंग इज रॉन्ग, वो स्पेलिंग आप एक बार देख लेना, ठीक है। एनीवेज मनीष, द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज अबाउट द इंग्लिश मीडियम रिफॉर्म्स। ही वॉज द वन जिन्होंने इंग्लिश को मीडियम ऑफ हायर एजुकेशन फाइनल करा था। गाइज इस पर्टिकुलर टाइम में शायद आपने पढ़ा होगा लॉर्ड मैकॉले के मिनट्स आए थे, मिनट ऑन इंडियन एजुकेशन। लेट मी राइट दिस थिंग, मिनट एक प्रॉपर एक रिपोर्ट आई थी, लेट मी राइट दिस थिंग फर्स्ट, हाँ, मिनट ऑन इंडियन एजुकेशन, मिनट ऑन इंडियन एजुकेशन। नाउ व्हाट एग्जैक्टली वाज दिस थिंग, इस टाइम एक डिबेट हुआ करती थी कि क्या चीज रखें, इन इंडिया शुड द ब्रिटिश कॉन्सेंट्रेट ऑन ओरिएंटल लर्निंग यानी कि इंडियन एजुकेशन सिस्टम होगा, या फिर एंग्लिसिस्ट होगा, एंग्लिसिस्ट मतलब इंग्लिश एजुकेशन सिस्टम होगा। तो लॉर्ड मैकॉले को हेड बना के कमिटी बनाई गई और इस कमिटी ने कहा कि देयर शुड बी प्रॉपर एंग्लिसिस्ट सिस्टम, यानी कि इंग्लिश एजुकेशन सिस्टम शुड बी फोकस्ड ओवर हेयर इन इंडिया। फंडा ही रखा गया था इन रिकमेंडेशंस में कि क्लास सिक्स ऑनवर्ड्स प्रॉपर इंग्लिश एजुकेशन सिस्टम शुड बी इंप्लीमेंटेड इन इंडिया, दैट वॉज द फिन। और इसमें कहा गया था कि एक पॉलिसी आती है कॉल्ड फिल्ट्रेशन पॉलिसी, यानी कि इंडियंस के लिए, क्योंकि एज भी हम लोगों ने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था गाइस, 1 lakh rupees एनुअली वॉज गिवन फॉर एजुकेशन ऑन इंडियंस, यानी इंडियंस को एजुकेट करने के लिए, इंडियंस को एजुकेट करने के ऑब्जेक्टिव से दैट पर्टिकुलर 1 lakh rupees वॉज बीइंग गिवन। हालांकि दिस पर्टिकुलर अमाउंट वॉज लेटर इंक्रीज टू 10 lakh rupees, बट इवन दैट पर्टिकुलर 10 lakh rupees वॉज नॉट सफिशियंट। उन्होंने कहा कि लेट्स एजुकेट अ फ्यू इंडियंस एंड दोज पर्टिकुलर इंडियंस वुड फर्दर एजुकेट इंडियंस एंड दैट वुड सेट आउट अ कंप्लीट साइकिल, दैट वुड स्टार्ट आउट अ कंप्लीट साइकिल, राइट। सो दिस वॉज मिनट ऑन इंडियन एजुकेशन। नाउ इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, वॉट वॉज द ऑब्जेक्टिव, द ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस पर्टिकुलर पॉलिसी गाइज वॉज टू प्रिपेयर अ क्लास ऑफ पर्सन इंडियन इन ब्लड एंड कलर बट इंग्लिश इन टेस्ट एंड ओपिनियंस। आई रिपीट, देखने में जरूर वो इंडियन दिखें लेकिन उनकी जो सोच हो, यू नो, उनका जो सो कॉल्ड टेस्ट होता है, ओपिनियन हो, दोज शुड बी ब्रिटिश। इसमें शायद आपने पढ़ा होगा, यू माइट बी रिमेंबरिंग दिस पर्टिकुलर पार्ट, दे वॉन्टेड टू क्रिएट अ क्लास ऑफ चीप इंडियन क्लर्क्स। सिंपल सा फंडा था, सस्ते हिंदुस्तानी बाबू, चीप इंडियन क्लर्क्स, बिकॉज दे डिड नॉट वॉन्ट द सबॉर्डिनेट स्टाफ टू बी ब्रिटिश। उन्होंने कहा सबॉर्डिनेट स्टाफ जो है वो इंडियन ही रखेंगे, टू गेट चीप इंडियन क्लर्क्स। सुपरवाइजर जो होंगे, ऑफिसर्स होंगे, दोज वुड बी ब्रिटिश बट द सबॉर्डिनेट स्टाफ वुड बी इंडियन, सस्ते हिंदुस्तानी बाबू। That was this particular policy, minute on Indian education. It was implemented during the time of Lord William Bentinck. Absolutely, absolutely. Blood and color में Indian, Manish, जबकि taste और opinion में in English. ठीक है, morals में, intellect में, सब कुछ वो चाहते थे Indian जो है वो ये एक English सोच वाले बन जाए, right? एग्जैक्टली, ठीक है विवेक, जस्ट गिव मी 2 मिनट्स, राइट, आई विल गो थ्रू योर कमेंट, राइट। उसके अलावा अगर आप और कुछ खास चीज देखेंगे ड्यूरिंग द टाइम ऑफ लॉर्ड विलियम बेंटिंक, सो ही हैड दिस पर्टिकुलर कमेंट, अगर आप इसे देख रहे हैं गाइस, आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ यू कैन सी दिस, द बोन्स ऑफ कॉटन वीवर्स आर ब्लीचिंग द प्लेन्स ऑफ इंडिया। नाउ दिस पर्टिकुलर स्टेटमेंट फ्रॉम विलियम बेंटिंक टेल्स अ लॉट अबाउट द कंडीशन ऑफ वीवर्स इन इंडिया। शायद आप लोगों को पता होगा, ब्रिटिश विद देयर इकोनॉमिक पॉलिसीज, ब्रिटिशर्स ने जो अपनी इकोनॉमिक पॉलिसीज लाए थे, दैट वॉज इनफ टू ऑलमोस्ट किल द एंटायर टेक्सटाइल इंडस्ट्री ऑफ इंडिया। इंडिया का कपड़ा गाइस दीन दुनिया में पहना जाता था, बट द वे दे डी प्रमोटेड द इंडियन प्रोडक्ट्स एंड फ्लडेड द इंडियन मार्केट्स विद चीप ब्रिटिश, यू कैन से टेक्सटाइल या मशीन मेड प्रोडक्ट्स, दैट वॉज सिंपली इनफ टू डैमेज
या क्रम्बल द एंटायर स्ट्रक्चर ऑफ टेक्सटाइल इंडस्ट्री इन इंडिया। भारत की जो भी टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी उसे खत्म कर दिया गया था बाय द सिस्टमैटिक सिस्टम, बाय द सिस्टमैटिक किलिंग ऑफ इंडियन टेक्सटाइल इंडस्ट्री। क्या सिस्टम था वो गाइस? इंडियन क्लॉथ कुड नॉट बी सोल्ड आउटसाइड बिकॉज ऑफ हाई एक्सपोर्ट ड्यूटी। जो भी इंडिया के प्रोडक्ट को बाहर भेजा जा रहा था उसके ऊपर बहुत हैवी ड्यूटी लगा देते तो बहुत महंगा हो जाता था। प्लस देवर प्रमोटिंग, देवर एनकरेजिंग द ब्रिटिश इंडस्ट्रियलिस्ट टू कम टू इंडिया टू सेल देयर प्रोडक्ट्स। और उनका जो प्रोडक्ट होता था वो होता था सस्ता। वाई सस्ता? बिकॉज देवर बींग प्रोड्यूस्ड इन प्रॉपर फैक्ट्रीज। जबकि इंडिया में अभी भी वीवर्स जो थे, यानी कि जो बुनकर हुआ करते थे, वो उस कपड़े को बनाते थे। तो इंडियन कपड़ा महंगा हो गया था और यूनिफॉर्मिटी भी नहीं थी। मशीन मेड जो प्रोडक्ट होता है वो यूनिफॉर्म होता है, तो इसीलिए वीवर्स जो है इंडिया के, जो बुनकर हैं, उन्हें सबको खत्म कर दिया गया था। दैट्स व्हाई इट इज रिटन द बोन्स ऑफ कॉटन वीवर्स आर ब्लीचिंग द प्लेन्स ऑफ इंडिया। यानी कि उनकी हड्डियों से, जो कॉटन वीवर्स हैं, जो बुनकर हैं, उनकी हड्डियों से यहाँ की जो प्लेन्स हैं वो सब भरी हुई हैं। आई होप यू कैन कनेक्ट टू दिस पर्टिकुलर पार्ट। हाँ, देयर बोन्स आर ब्लीचिंग द प्लेन्स ऑफ इंडिया, दैट्स द फंडा। आई होप यू कैन सी दिस एंड वुड रिमेंबर दिस। विनय का एक पॉइंट है, आई विल जस्ट गो थ्रू दैट पॉइंट। कॉटन वॉज द क्रॉप विच इंस्टेड ऑफ कवरिंग द बॉडीज एंड स्टॉपिंग द ब्लड फ्रॉम द वूंड्स ऑफ इंडियन मासेस यूज एज ड्रेपिंग द बॉडीज ऑफ इंडियन मासेस लाइक श्राउड एंड सकिंग द ब्लड आउट ऑफ बॉडीज। या विनय, इट्स अगेन अ वेरी गुड पॉइंट। अंकित इज सेइंग समथिंग, ब्रिटिश वर कॉस्टली एंड द कंपनी ऑल्सो हैव टू गिव ट्रेवल अलाउंसेज। यस अंकित, आई थिंक यू आर टॉकिंग अबाउट द ब्रिटिश एज क्लर्क्स। आई थिंक यू आर टॉकिंग अबाउट दैट पॉइंट। So this is about William Bentinck. छोटे छोटे points, but these are very important points. और एक छोटे से इसमें अगर आप, वैसे तो इतना डिटेल नहीं आता है, दिस पर्टिकुलर ट्रीटी ऑफ परपेचुअल फ्रेंडशिप विद महाराजा रणजीत सिंह, दिस वॉज साइंड इन 1831। इसे 1831 में साइन करा गया था। जस्ट क्या कहना चाहिए, कॉन्टिन्यूएशन ऑफ द ट्रीटी विच वॉज साइंड इन 1809। 1809 में हम लोगों ने पढ़ा था, ड्यूरिंग द टाइम ऑफ लॉर्ड मिंटो, उस पर्टिकुलर ट्रीटी को ही कंटिन्यू करा गया था ड्यूरिंग द टेन्योर ऑफ लॉर्ड विलियम बेंटिंक। ठीक है गाइस, चलो लेट्स कंटिन्यू। द नेक्स्ट वन इज मेटकाफ। वी टॉक्ड अबाउट मेटकाफ, अभी हम लोगों ने पढ़ा था। मेटकाफ वाज द गाय हु एक्चुअली साइन दैट पर्टिकुलर ट्रीटी ऑफ लाहौर विद महाराजा रणजीत सिंह इन 1809 की ट्रीटी इन्होंने साइन करी थी गाइस, द सेम गाय। विवेक, एग्जैक्टली। सो ही वॉज फेमस फॉर रिमूविंग रिस्ट्रिक्शंस ऑन वर्नैक्युलर प्रेस। नाउ वर्नैक्युलर प्रेस का मतलब क्या होता है गाइस? वर्नैक्युलर प्रेस मतलब होता है लोकल लैंग्वेज न्यूज़पेपर्स। प्लीज रिमेंबर दिस पर्टिकुलर पॉइंट। नाउ ये वो टाइम था गाइस, ग्रेजुअली इन इंडिया लोकल लैंग्वेज न्यूज़पेपर्स का नंबर्स वर इंक्रीजिंग लाइक एनीथिंग। नाउ द इंपॉर्टेंट पॉइंट अबाउट दिस लोकल लैंग्वेज न्यूज़पेपर्स वर दैट पीपल कुड रीड दीज न्यूज़पेपर्स प्रीटी इजीली। अदरवाइज इंग्लिश न्यूज़पेपर्स वर हैविंग अ वेरी लिमिटेड एक्सेस। इंग्लिश न्यूज़पेपर्स हर कोई नहीं समझ सकता था, बट दीज लोकल लैंग्वेज न्यूज़पेपर्स, या विनय, दीज लोकल लैंग्वेज न्यूज़पेपर्स वर वेरी पॉपुलर। And this guy, Charles Metcalfe, he removed, he abolished the restrictions on these vernacular newspapers. So automatically, this particular Press Act of 1835 would have acted as a big time boost for the local language press in India. I hope you can remember this. That's why Mr. Metcalfe is called the liberator of the press in India. UPSC इस question को कई बार पूछ चुका है। This is not just an FAQ. This is not just a PYQ. This is an FAQ, frequently asked question. Okay, guys. So this is about Charles Metcalfe. We are talking about the important points only. Right. Next आ रहे हैं हमारे सामने अब Lord Auckland. Now the most important point about Lord Auckland was the first Anglo-Afghan war. Now guys, this particular Anglo-Afghan war, खास बात ये थी, हाँ,
इट वॉज, अभी somebody wrote something about the Pyrrhic victory for म्यांमार वाला वॉर. हाँ, तीन हम लोगों ने पढ़ा था, देर वर थ्री एंग्लो म्यांमार वॉर्स, देर वर टू एंग्लो अफगान वॉर्स. Now both of these Afghan wars were technically won by British, but those victories were actually short time, या कह सकते हैं कि they remained as victory for a very short period, because जिसको भी अपनी तरफ से राजा बनाते थे British as a puppet king, that was simply removed and killed by the Afghan masses. Afghan masses उसे पसंद नहीं करते थे. तो यस, लॉर्ड ऑकलैंड ट्राइड हिज लेवल बेस्ट. यस, ही वॉज एबल टू डिफीट द अफगानीज फॉर सम टाइम, बट दिस डिफीट वॉज, दिस पर्टिकुलर विक्ट्री ऑफ द ब्रिटिश वॉज वेरी मच शॉर्ट लिव्ड. ये बहुत कम टाइम के लिए ही ये विक्ट्री इफेक्टिव होते थे, शॉर्ट लिव्ड विक्ट्रीज. प्लीज रिमेंबर दिस पर्टिकुलर पॉइंट, शॉर्ट लिव्ड विक्ट्रीज. बहुत लंबे टाइम तक ये विक्ट्री कामयाब इसलिए नहीं होते थे बिकॉज द अफगान मासेस डिड नॉट लाइक अ पपेट रूलर ओवर देम. तो इसीलिए ये कभी भी कामयाब नहीं हो सकते हैं. अफगान वॉर्स, बोथ द अफगान वॉर्स प्रूव टू बी अ डिजास्टर फॉर द इंग्लिश. एग्जैक्टली, एंड वॉट वॉज द ऑब्जेक्टिव? एब्सोल्यूटली ऑब्जेक्टिव था रशिया के लिए एक बफर टेरिटरी बनाना. रशिया, एज आई हैव बीन सेइंग गाइस, 1830s तक आते आते द ईस्ट इंडिया कंपनी वॉज वेरी मच वरिड अबाउट रशिया, बिकॉज उन्हें लगता था रशिया कैन एंटर इंडिया थ्रू नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर. नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से रशिया इंडिया में एंट्री कर सकता था. सो देयरफॉर दे वांटेड टू सिक्योर देयर कंट्रोल ओवर दिस नॉर्थ वेस्ट एरिया. इसीलिए आप चाहे फर्स्ट एंग्लो अफगान वॉर देखें या सेकेंड अफगान वॉर देखें, दैट वॉज द ऑब्जेक्टिव, ताकि इनडायरेक्टली कंपनी का इन्फ्लुएंस उस एरिया में बढ़ाया जा सके. बट इट वॉज ऑल वेरी मच टेम्परेरी एंड इट ऑल इवेंचुअली ह्यूमिलिएटेड द एफर्ट्स ऑफ द इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी. आई होप यू वुड रिमेंबर दिस, लॉर्ड ऑकलैंड. बाकी डिटेल्स वी हैड व्हेन वी वर टॉकिंग अबाउट द ब्रिटिश पॉलिसीज या ब्रिटिश रिलेशंस विद India's neighbors at that time. हम लोगों ने इसके डिटेल्स पढ़े थे. चेक आउट दैट पर्टिकुलर डिस्कशन राइट देयर. नेक्स्ट इज लॉर्ड एलनबरो. नाउ एलनबरो के साथ टू इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आर एसोसिएटेड. नंबर वन गाइस, प्लीज रिमेंबर अनेक्सेशन ऑफ सिंध. सिंध इज इन प्रेजेंट डे पाकिस्तान, ठीक है? तो ब्रिटिश इंडिया में सिंध जो आ गया था, दैट वॉज देयर इन 1843. दिस वॉज द सेकेंड लास्ट टेरिटरी टू बी अनेक्स्ड By the British. इसके बाद लास्ट टेरिटरी रह गई थी ओनली पंजाब. आफ्टर सिंध ओनली पंजाब रिमेन्ड. प्लीज रिमेंबर दिस, ओनली पंजाब रिमेन्ड. सेकेंड लास्ट टेरिटरी वॉज सिंध, दैट वॉज अनेक्स्ड बाय लॉर्ड एलनबरो. गाइज, इसकी भी अगर पूरी स्टोरी थी, वी टॉक्ड अबाउट द कंप्लीट स्टोरी जब हम लोगों ने अन अकेडमी प्लस पर इसके डिटेल्स पढ़े थे. इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर सिविल सर्विसेज, प्लीज चेक आउट द नोट्स, प्लीज चेक आउट द लेक्चर विच आई हैड ऑन एंग्लो सिंध रिलेशनशिप. इसमें चार यार वगैरह हम लोगों ने पढ़े थे, इफ यू रिमेंबर चार यार. इनफैक्ट सिंध वॉज द वन, सिंध प्रोविंस, सिंध टेरिटरी हेल्प द ब्रिटिश इन द फर्स्ट एंग्लो अफगान वॉर. लेकिन ब्रिटिशर्स ने जो यू नो इन रिटर्न जो दिया था सिंध को, दैट वॉज सिंपली देयर टेरिटरी वॉज अनेक्स्ट. इसीलिए इसके लिए बारे में बहुत अच्छा नहीं माना जाता है कि लॉर्ड एलनबरो ने व्हाट दिस पर्टिकुलर एक्शन वाज इज नॉट कंसीडर्ड गुड. इसीलिए इस एक्शन को अच्छा नहीं माना जाता है. तो इन केस यू वांट टू रिमेंबर दिस, प्लीज चेक आउट द नोट्स, अनेक्स्ट सिंध प्रोविंस फॉर ब्रिटिश इन 1843. बट इसके डिटेल्स इंपॉर्टेंट है. नंबर वन. द सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट अबाउट लॉर्ड एलनबरो इज फाइनली इंडिया में स्लेवरी खत्म हुई. वी डिस्कस दिस थिंग या दोस्त मोहम्मद वाला या विनय. 1843, this was the year. यहां पर एक एक्ट आया था, टेक्निकली दैट इज कॉल्ड एक्ट 5. टेक्निकली दिस कॉल्ड एक्ट 5 ऑफ 1843. नाउ इन दिस पर्टिकुलर एक्ट स्लेवरी वॉज फाइनली आउटलॉड. या विक्रांत, तो इस तरीके से इंडिया में फाइनली स्लेवरी एबॉलिश होती है इन द ईयर 1843. प्लीज रिमेंबर दिस पर्टिकुलर पॉइंट, 1843 वाला. आई होप यू वुड रिमेंबर दिस. ठीक है, टू पॉइंट्स.
about Lord Ellenborough. Number one, Sindh was the next. And number two, slavery was abolished in India. Right? This is Ellenborough. Please remember, please connect to this thing. Next आ रहे हैं हमारे सामने Lord Hardinge first. Now Lord Hardinge first के time में finally Anglo-Sikh wars की starting होती है. Anglo-Sikh wars की starting. हाँ, इसकी treaty को ठीक कर लेते हैं guys. This is 1846. I'm really very sorry. This is 1846. There were two Anglo-Sikh wars. If you have got some idea, Anglo-Sikh wars दो हुई थी. Number one, it was during the time of Lord Hardinge. और जो second हुई थी, that was there during the time of Lord Dalhousie. बाद वाली जो हुई थी, Lord Dalhousie के time में हुई थी. हाँ, और इन दोनों में Sikh were defeated. और finally in 1848, we'll talk about this. Finally in 1848, Sikh, this Punjab was annexed by the British. But please remember, the first Anglo-Sikh war, उसके बाद हुई थी Treaty of Lahore. Now in this treaty, you might be remembering, अगर आप लोगों को याद हो, I don't know how many of you would remember this particular point, but in this particular treaty, the Sikh territory was now indirectly controlled by the British authorities. Indirectly control करना शुरू कर दिया था after the first Anglo-Sikh war, और finally after the second Anglo-Sikh war, 1849 में annex कर लिया गया था पूरा का पूरा पंजाब. ठीक है, Lord Hardinge. Now, one more thing is associated with Lord Hardinge. And that was suppression of the practice of human sacrifice among the Khond tribes of Odisha. Khond जो थे, ये वहाँ पे tribe हुआ करती थी, Khond, हाँ, Khond जनजाति है, ये वहाँ पर नर बलि दिया करते थे, नर बलि, human sacrifice. So इस particular practice को इन्होंने बंद करवाया था. I think it was, it used to be called Meriah system. Exactly don't remember the spelling, but Meriah. Meriah इस तरह का कुछ इसमें सिस्टम मिलेगा गाइस. चेक आउट दिस पर्टिकुलर सिस्टम, मेरिया सिस्टम बोला जाता था उनके यहां पर. उन्होंने कहा दिस थिंग इज नॉट डन, यू सिंपली कैन नॉट हैव दिस पर्टिकुलर प्रैक्टिस. एंड फाइनली दिस पर्टिकुलर प्रैक्टिस ऑफ ह्यूमन सेक्रीफाइस वॉज एबॉलिश्ड एंड सप्रेस्ड, विच यूज टू बी देयर इन द Khond ट्राइब्स ऑफ ओडिशा. ठीक है, दिस इज लॉर्ड हार्डिंग राइट देयर. 44 to 48, we are talking about just before the coming of the next important guy. The next important guy was Lord Dalhousie. Now Lord Dalhousie, इनके साथ कुछ कुछ चीजें associated हैं. Number one, as we just discussed, Punjab वाला point, he was the one जिनके time में finally Punjab was annexed. We'll talk. Yeah, 1849 was the year in which Punjab was annexed. But Lord Dalhousie के साथ सबसे important point, जो कि सब लोगों को शायद पता भी होगा, दिस वॉज द फर्स्ट इंडियन रेलवे इन 1853. नाउ आई हैव रिटन 1853, बट टेक्निकली दिस 1853 वॉज द पीरियड इन विच द फर्स्ट पैसेंजर ट्रेन वॉज देयर इन इंडिया. ये पहली पैसेंजर ट्रेन थी गाइज, दिस वॉज द फर्स्ट पैसेंजर ट्रेन. लेकिन इंडिया की फर्स्ट ट्रेन वॉज नॉट एग्जैक्टली दिस गाइज, इंडिया की फर्स्ट ट्रेन वॉज देयर इन 1851 में इंडिया की पहली ट्रेन चली थी, दैट वॉज अ गुड्स ट्रेन, मालगाड़ी थी, इट वॉज अ गुड्स ट्रेन. एंड यू माइट बी नोइंग दिस पर्टिकुलर ट्रेन वॉज देयर बिटवीन रुड़की एंड पीरन कलियार. एक पीरन कलियार वहां पे पास ही एक जगह पड़ती है, पीरन कलियार, हाँ वहां पे था ये 1851 बिटवीन रुड़की. आई विल राइट दिस डाउन बिटवीन रुड़की एंड पीरन कलियार. राइट नाउ दिस एरिया इज इन उत्तराखंड, ये उत्तराखंड में पड़ता है अभी एरिया, पीरन कलियार, एक छोटा सा गांव है ये, दिस पर्टिकुलर विलेज पीरन कलियार. व्हाट वाज द ऑब्जेक्टिव गाइस उस टाइम में, रुड़की में गंग नहर, दिस गंगा कैनाल वाज बीइंग कंस्ट्रक्टेड, सो दे वांटेड सम क्ले टू फिल दिस पर्टिकुलर कैनाल. तो उस क्ले को लाने के लिए दे रैन दिस पर्टिकुलर गुड्स ट्रेन इन 1851. और ये लगभग 9 months तक ये ट्रेन ऑपरेशनल रही थी, अप्रोक्सीमेटली फॉर 9 months, जब तक कि वर्क पूरा नहीं हो गया था. 1852 तक दिस पर्टिकुलर ट्रेन वॉज इफेक्टिव एंड ऑपरेशनल. ठीक है, दिस इज द फर्स्ट ट्रेन, बट द फर्स्ट पैसेंजर ट्रेन दैट वॉज देयर फ्रॉम बॉम्बे टू थाने इन 1853. ये करीब 34 किलोमीटर का डिस्टेंस था, ये दिस डिस्टेंस वॉज अप्रोक्सीमेटली 34 किलोमीटर. और शायद आप लोगों को पता होगा देयर वर 3 लोकोमोटिव्स
which were running this train. Ye three automotives were there, Bombay to Thane wale mein. Huh? There are three, the names of those three automotives, ye bade interesting hai. Sahib, Sindh aur Sultan. I'll write this down. Huh? Sahib, Sindh and Sultan. इसमें टी हटा दो. साहिब, सिंध एंड सुल्तान. दीज वर द थ्री लोकोमोटिव्स विच वर पुलिंग दिस ट्रेन. ठीक है. वाई आर एक्ट नेम्ड इन रोमन नंबर. अच्छा विवेक, बट दैट्स अ रूल. उस टाइम में रूल थे. आई कांट हेल्प इट विवेक. ठीक है. पीर कलियार. वाई सल पीर कलियार. ओके विनय. ठीक है गाइस, इफ यू वांट टू रिमेंबर दिस प्लीज रिमेंबर दिस. हाँ, दिस इज एन इंपॉर्टेंट पार्ट, राइट? या थ्री, यस एब्सोल्युटली. साहिब, सिंध एंड सुल्तान. 1853 द थ्री लोकोमोटिव्स विच वर पुलिंग दिस पर्टिकुलर फर्स्ट पैसेंजर ट्रेन ऑफ इंडिया. या इन द सेम ईयर, इन 1853 ओनली पहली टेलीग्राफ लाइन भी स्टार्ट होती है इंडिया में. टेलीग्राफ लाइन, टेलीफोन लाइन स्टार्ट होती है. एंड द फर्स्ट वन वॉज देयर बिटवीन कैलकटा एंड आगरा. कैलकटा एंड आगरा के बीच दिस पर्टिकुलर थिंग वॉज देयर. यू माइट बी नोइंग दिस थिंग, राइट? अब ट्रेन वाला पार्ट. फर्स्ट रेलवे, इट वॉज एक्चुअली कॉल्ड, वेयर शुड आई राइट? ओके, इट वॉज टेक्निकली कॉल्ड ग्रेट इंडियन पेनिनसुलर रेलवे एट दैट टाइम. ग्रेट, आई गोना राइट दिस थिंग. इस टाइम में इंडियन रेलवे को ग्रेट इंडियन Great Indian Peninsular Railway. You want to write this thing? You please write it down. Great Indian Peninsular Railway was the name of railway at that time. Great Indian Peninsular Railway. Right. So this was that particular thing, and obviously its objective yahi tha. They wanted to procure maximum raw material from every nook and corner of India. Plus, they wanted to connect the Indian cities with the ports of India. India ke ports ke saath bhi unhe connect karna chahte the, so that obviously they can have maximum raw material and they can get their finished product to every nook and corner of India. India mein apne raw material ko collect kar sake aur finished product ko puri tarike se penetrate karwa sake. That was the objective of this particular train. But please don't forget, railway is played a very important role in uniting India in long run. Hindustan ko unite karne mein railway played an important role. I hope you are listening. Okay, Vivek ne kuch likha hai. Let me write this then. Let me read this thing down. Widow Remarriage Act was allowed by which act? Act 3, Act 15, Act 17 or Act 21? Do we need to remember in Roman also? No, you don't need to. You don't need to. Okay, right, Manish. Right, I hope it is getting clear to you. Next, kuch cheeze hai. I'm gonna talk about this one before going into the details of other things. Postal Department. Ek Postal Department ke bare mein aur batana chahenge, guys. I would like to tell you something about this Postal Department. 1854 mein. The year was 1854. Please remember, ek Post Office Act aaya tha. Post Office Act. Now, इसमें पोस्ट ऑफिस एक्ट का मतलब क्या था? पहली बार इंडिया में यूनिफॉर्म रेट से चिट्ठियां भेजी जा सकती थी. इंडिया में पोस्टेज भेजा जा सकता था यूनिफॉर्म रेट. द यूनिफॉर्म रेट वॉज हाफ आना पर लेटर. लेट मी राइट दिस थिंग डाउन समवेयर. हाफ आना पर लेटर. इस रेट से दिस थिंग वॉज सेंड. और इंडिया में पहली बार पोस्टेज स्टैंप्स वर इंट्रोड्यूस्ड. पोस्टेज स्टैंप्स. इंडिया का पहला पोस्टेज स्टैंप वॉज, if you have got some idea, it was called Sindh Dak. Sindh Dak, D-A-W-K. This is the spelling, S-C-I-N-D-E, Sindh Dak, D-A-W-K. Sindh Dak, the first postage stamp. Aur is act se just pehle, in 1852, this particular postage stamp was introduced in India. 1854 में पहला एक्ट आया था. वेयर एज दिस पर्टिकुलर सिंध डाक, इट वॉज अ राउंड स्टैंप. ये राउंड स्टैंप था. 1852 में दिस पर्टिकुलर स्टैंप वॉज इशूड. प्लीज चेक इट आउट.
हाँ आफ्टर द लेक्चर आप इसे गूगल करिएगा, यू कैन गूगल दिस थिंग, सिन द डार्क यू कैन सी दिस पर्टिकुलर स्टैम्प, ओके द फर्स्ट स्टैम्प. और फाइनली इन 1854 दे क्या कहना चाहिए, यूनिफॉर्मलाइज द एंटायर थिंग, और उसमें हाफ आना पर लेटर वॉज चार्ज टू सेंड लेटर एनी वेयर इन इंडिया, पूरे इंडिया में कहीं पर भी आप लेटर भेज सकते थे इन हाफ आना पर लेटर. ओके गाइज, सो दिस इज अबाउट द पोस्टल डिपार्टमेंट. अब अगला डिपार्टमेंट आ रहा है इसमें पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट. गाइज प्लीज रिमेंबर लॉर्ड डलहौजी को मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया के सेंस में भी कहा जाता है. व्हाई इज ही कॉल्ड मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया, बिकॉज बहुत सारी चीजें इन्हीं के टाइम में इनिशिएट हुई थी. वी कैन सी द रेलवे, वी कैन सी द टेलीग्राफ लाइन, वी कैन सी द पोस्टल डिपार्टमेंट, नाउ द टर्न ऑफ पीडब्ल्यूडी पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट. होता क्या था गाइज, बिफोर लॉर्ड डलहौजी जो मिलिट्री बोर्ड्स हुआ करते थे दे वर इन चार्ज ऑफ कंस्ट्रक्शन ऑफ पब्लिक वर्क्स, जो भी सड़क बनने थे, यू नो ब्रिजेस बनने होते थे. हाँ, तो सिविलियन वर्क्स बहुत ज्यादा निग्लेक्टेड होता था बाय द मिलिट्री अथॉरिटीज. लॉर्ड डलहौजी क्रिएटेड दिस पर्टिकुलर सेपरेट डिपार्टमेंट पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट, ताकि रोड्स का कंस्ट्रक्शन हो सके, ब्रिजेस का, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स का प्रॉपर तरीके से, एंड टू एक्चुअली एंश्योर दैट द सिस्टम इज वर्किंग स्मूथली. हाईली ट्रेन इंजीनियर्स वर ब्रॉट फ्रॉम इंग्लैंड टू सुपरवाइज द वर्क ऑफ कंस्ट्रक्शन. ठीक है अंकित, जस्ट लिसन टू मी. ठीक है, ये सारी चीजें थी, इंजीनियर्स को भी लेके आए थे, प्रॉपर एक डिपार्टमेंट बनाया गया था सो दैट पब्लिक वर्क्स लाइक रोड्स, ब्रिजेस, बिल्डिंग्स दे कुड बी प्रॉपरली कंस्ट्रक्टेड. नाउ यहीं तक बाजी नहीं खत्म हुई थी अंकित, जस्ट आई विल कम टू दैट पार्ट, पहले हमारी बात सुन लो अंकित. द सेकंड वर्क इज पर्टेनिंग टू इरिगेशनल डिपार्टमेंट, पूरा इरिगेशनल वर्क जैसा हम लोगों ने पढ़ा. गाइस विवेक टू मिनट्स सब कुछ बताएंगे, प्लीज लिसन टू मी. मेजर इरिगेशनल वर्क्स वर टेकन अप. नाउ जैसा हम लोगों ने पढ़ा भी, आई टॉक्ड अबाउट दिस गैंजेस कैनाल व्हिच वाज देयर इन रुड़की. तो गैंजेस कैनाल को इसी टाइम में कंप्लीट करा गया था. मेनी ब्रिजेस कैनाल्स वर एक्चुअली बीइंग डन एट दैट टाइम, और जिसे आज हम लोग जीटी रोड बोलते हैं, ग्रैंड ट्रंक रोड. मैक्सिमम डेवलपमेंट या मैक्सिमम कंस्ट्रक्शन ऑफ जीटी रोड वाज टेकन अप ड्यूरिंग द टाइम ऑफ लॉर्ड डलहौजी ओनली. प्लीज रिमेंबर द प्रॉपर पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट वाज एस्टैब्लिश्ड ड्यूरिंग हिज टेन्योर. अब अगला फंडा, दिस पर्टिकुलर पोर्ट वाला पार्ट. ऑल पोर्ट्स ऑफ इंडिया वर डिक्लेयर्ड फ्री. फ्री से मतलब क्या अंकित, इस बात को समझने की कोशिश करो. इन सबको उन्होंने कमर्शियल वेंचर बना दिया था. उन्होंने कहा ऑल द बिजनेसमैन कुड यूज दीज पर्टिकुलर पोर्ट्स टू सेंड एंड रिसीव देयर प्रोडक्ट्स. फ्री से मतलब अंकित यहां पर यह है, ठीक है. या शेरशाह वाला किशन, वैसे अगर आप इसका जीटी रोड के अगर आप और भी डिटेल में जाएंगे कभी किशन, यू विल फाइंड द नेम ऑफ चंद्रगुप्त मौर्य. चंद्रगुप्त मौर्य वॉज द फर्स्ट किंग हु ट्राइड टू गेट दिस थिंग डन. याद हो आपको उत्तर पथ और दक्षिण पथ करके होते थे, उत्तर पथ एंड दक्षिण पथ. सो दिस वॉज अ पार्ट ऑफ उत्तर पथ किशन, ये उत्तर पथ का पार्ट हुआ करता था ड्यूरिंग द टाइम ऑफ मौर्यास. किशन आई होप यू आर लिसनिंग, बिकॉज जीटी रोड एक्चुअली इंडिया को ईस्ट और वेस्ट से कनेक्ट करती रही है. एनीवेज, सो वी वर टॉकिंग अबाउट द पोर्ट्स, ठीक है. अदर यूरोपियंस, यस विवेक पूरी तरीके से उन्होंने कहा ट्रेडर्स के लिए खोल दिया गया था. इसीलिए अगर आप देखेंगे कराची, बॉम्बे, कैलकटा, ये सब पोर्ट्स उसी टाइम में डेवलप हुए थे. वो बात अलग है अंकित, लेट मी टेल यू दिस थिंग विवेक एंड अंकित, जो फ्री पोर्ट्स वाला फंडा था एट दैट टाइम मेनली द ब्रिटिश मर्चेंट्स टुक एडवांटेज ऑफ दिस सिचुएशन. ब्रिटिश मर्चेंट्स ने पूरी सिचुएशन को एडवांटेज ज्यादा लिया था. एक और चीज, इतना ज्यादा एडवांटेज लिया गया था कि जो भी इंडियन मर्चेंट्स उस टाइम में वर्क कर रहे थे, ऑल द इंडियन मर्चेंट्स वर सिंपली लेफ्ट इन मिजरेबल कंडीशंस बिकॉज ऑफ द ब्रिटिश पॉलिसीज. बिकॉज इनडायरेक्टली ब्रिटिश मर्चेंट्स वर एडवोकेटेड या ब्रिटिश मर्चेंट्स वर फेवर्ड ओवर द इंडियंस एंड अदर यूरोपियंस. बट यस, द पॉलिसी सेज that the ports were declared free to be used by all the traders, but the reality was undue preference was given to the British merchants. That was the reality. ठीक है, right? I hope you people are getting this thing. We are talking about what exactly happened during the time of
लॉर्ड डलहौजी गाइस आई होप एवरीबॉडी इज गेटिंग क्लियर. हाँ नेक्स्ट पॉलिसी, एक पर्टिकुलर पॉलिसी रह गई उनकी, द पॉलिसी ऑफ डॉक्ट्रिन ऑफ लैब्स. हाँ दिस पर्टिकुलर पॉलिसी वी नीड टू डिस्कस. नाउ व्हाट एग्जैक्टली वाज द पॉलिसी ऑफ डॉक्ट्रिन ऑफ लैब्स गाइस? डॉक्ट्रिन ऑफ लैब्स पॉलिसी का मतलब ये था, इफ अ रूलर ऑफ एनी प्रिंसली स्टेट डाइड विदाउट अ डायरेक्ट हेयर टू द थ्रोन, यानी कि अपना डायरेक्ट उत्तराधिकारी नहीं होगा, इफ ही डाइड विदाउट अ डायरेक्ट हेयर हिज टेरिटरी वॉज ऑटोमेटिकली एनेक्स्ड बाय द ब्रिटिश. उसका अपना बेटा अगर नहीं है तो वो बंदा गोद नहीं ले सकता था. दैट पर्टिकुलर पर्सन कैन नॉट एडॉप्ट अ मेल चाइल्ड. एडॉप्ट अगर कर लिए, इफ यू आर अडॉप्टिंग दैट, योर पर्टिकुलर टेरिटरी वुड नॉट बी गिवन टू दैट पर्टिकुलर एयर. ही वुड नॉट बी अ लीगल एयर. योर टेरिटरी वुड बी अनेक्स्ड बाय द ब्रिटिश. दैट वॉज द पॉलिसी ऑफ डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स. लैप्स मीन्स गैप, डॉक्ट्रिन मीन्स सम सॉर्ट ऑफ अ लॉ. यस, तो लैप्स हो गया दैट पर्टिकुलर सीक्वेंस ऑफ मेल is disturbed somehow, you do not have your own son, so you simply cannot adopt. Aap god nahi le sakte the, you cannot adopt. Huh? The son has to be yours only, otherwise that particular territory of yours would be taken away by the British, would be annexed by the British. That was the doctrine of Lapps. Now you might be knowing, aapko shayad pata hoga, various territories were acquired under doctrine of Lapps. हाँ, शायद आपने नाम सुना होगा, यू मस्ट हैव हर्ड द नेम्स. लेट मी राइट इट डाउन समवेयर हियर. यहां पर हम लिख देते हैं गाइस, या लेट मी राइट इट ओवर हियर. 1848 में द फर्स्ट टेरिटरी विच वॉज अनेक्स्ड वॉज सतारा इन 1848, और इवेंचुअली शायद आपको पता होगा नागपुर वगैरह, उसमें काफी सारी टेरिटरी थी. झांसी वॉज अनेक्स्ड. हाँ, झांसी में डेफिनेटली सबको इंटरेस्ट जाएगा, बिकॉज झांसी में रानी लक्ष्मीबाई यूज टू बी देयर. झांसी वॉज अनेक्स्ड इन 1853, नागपुर उसके बाद 1854 में हुआ था. लॉट्स ऑफ टेरिटरीज वर नेक्स्ट, बट सतारा वॉज द फर्स्ट वन एंड झांसी वॉज द मोस्ट इंपॉर्टेंट वन विच वर अनेक्स्ट अंडर द डॉक्ट्रिन ऑफ लैब्स पॉलिसी. एंड यू माइट बी नोइंग दिस डॉक्ट्रिन ऑफ लैब्स वॉज फाइनली टेकन बैक इन द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858. इट वॉज फाइनली विड्रॉन इन द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858. I hope everybody knows about this. Okay, guys. So this was the doctrine of Lapps. Now next one. I hope like quite a few of you knows that this particular guy, Lord Dalhousie. Actually, what was the real name of Lord Dalhousie? Anybody has got some idea about the real name of Lord Dalhousie? Actually, his real name was guys James Andrew Ramsay. Let me write this thing. James Andrew Ramsay, that was his real name. James Andrew Ramsay. Huh? Just check out the pronunciation. This is not Ramsay. Ye Ramsay brothers wale Ramsay nahi hai. This is Ramsay. James Andrew Ramsay. That was his real name. And he is considered the youngest Governor General. I don't exactly remember the age in which he became the Governor General, but he is considered one of the youngest Governor Generals who were there in India. Anyways, so he is called the father of technical education. India ka pehla engineering college. Yes, Vivek, answer is yes. Dalhousie was just his title. India ka pehla engineering college, Roorkee Engineering College, which is now IIT Roorkee. IIT Roorkee. ठीक है, तो वो इंडिया में स्टार्ट हुआ था. दैट्स व्हाई उसके बाद ऑब्वियसली बहुत सारे इंजीनियरिंग कॉलेजेस आ गए थे. फादर ऑफ टेक्निकल एजुकेशन, दैट्स व्हाई ही सेड दिस थिंग, राइट. चार्टर एक्ट ऑफ 1853, आपको शायद पता होगा. चार्टर एक्ट ऑफ 1853, द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट अबाउट द चार्टर एक्ट ऑफ 1853 वॉज, जिन्होंने कहा था कि कंपनी जो है वो कुछ ही टाइम के लिए वर्क करेगी. नॉर्मली चार्टर एक्ट के लिए टाइम दिया जाता था 20 ईयर्स वॉज गिवन. पहली बार चार्टर एक्ट के लिए टाइम नहीं दिया गया था. So it was pretty much sure that in near future the company's territories, the company's reign is about to end. Yeah, Manish. ठीक है, Charter Act of 1853, और इसी से finally जो civil services में Indians की entry थी वो start हो गई थी. We'll talk about this in detail. Let the right time come. We'll talk about the details of Charter Acts and other acts. ठीक है, right?
Mukul is saying, is your name Dalhousie? Is your name Dalhousie? Mukul, what are you asking, buddy? I couldn't get your question. Ramsey and Andrew, James Andrew Ramsey was the real name of Lord Dalhousie. Is your name Dalhousie? Kaise puch rahe ho, Mukul? What are you asking? Anyways, it's a free country. Guys, उसके बाद आता है अगली चीज 1856 में दिस रिलीजियस डिसेबिलिटीज एक्ट वॉज पास्ड. नाउ व्हाट वॉज दिस पर्टिकुलर एक्ट? इस एक्ट का मतलब क्या है? उस टाइम में द ब्रिटिशर्स, अगर आपको याद हो, वी हैव बीन टॉकिंग अबाउट दिस, दैट द ब्रिटिशर्स नेवर एग्जैक्टली फोर्स द इंडियंस टू कन्वर्ट इन टू क्रिश्चियनिटी. अपनी तरफ से कभी उन्होंने फोर्स नहीं करा था इंडियंस को कन्वर्ट करने का. बट दे यूज टू ल्योर इंडियंस टू कन्वर्ट इन टू क्रिश्चियनिटी. हमेशा क्या कहते हैं ना, बेट डाला करते थे, सो दैट द इंडियंस कैन बी कन्वर्टेड इनटू क्रिश्चियनिटी. तो उसी के तहत ये एक्ट आया था. दिस वाज द रिलीजियस डिसेबिलिटीज एक्ट. इसका मतलब क्या था? हिंदू कस्टम्स को उसमें थोड़ा सा इन्होंने मॉडिफाई करा था, राइट? ने कहा था अगर आप रिलीजन चेंज कर रहे हैं तो अपने फादर की जो प्रॉपर्टी है वो आप इनहेरिट कर सकते हैं, उसे कोई नहीं रोक सकेगा. अदरवाइज उस टाइम में रूल ये हो गया था कि इफ यू आर कन्वर्टिंग इनटू क्रिश्चियनिटी तो अपने फादर की प्रॉपर्टी में आपका हिस्सा नहीं होगा. यू वुड नॉट बी एबल टू इनहेरिट द प्रॉपर्टी ऑफ योर फादर. बट आफ्टर दिस पर्टिकुलर एक्ट, इवन इफ यू आर कन्वर्टिंग फ्रॉम हिंदुइज्म टू क्रिश्चियनिटी, यू कुड स्टिल इनहेरिट योर फादर्स प्रॉपर्टी. सो दिस वॉज दिस पर्टिकुलर एक्ट, रिलीजियस डिसेबिलिटीज एक्ट. आई होप एवरीबडी इज एबल टू गेट दिस थिंग. ठीक है गाइस, वी ऑलरेडी डिस्कस अबाउट द एंग्लो सिख वॉर, द सेकेंड एंड द फाइनल एंग्लो सिख वॉर, जिस तरीके से पंजाब अनेक्स कर लिया गया था. एंड यू मस्ट बी हैविंग सम आइडिया, इस पंजाब के अनेक्स करने के बाद महाराजा दलीप सिंह से ब्रिटिशर्स को फाइनली दैट कोहिनूर हीरा मिल गया था. कोहिनूर डायमंड. ब्रिटिशर्स फाइनली गॉट होल्ड ऑफ दिस पर्टिकुलर कोहिनूर डायमंड आफ्टर दिस. एंड द लास्ट इंडियन टू गेट अ होल्ड ऑफ कोहिनूर डायमंड वॉज महाराजा दलीप सिंह. ठीक है? नो. मुकुल आंसर इज नो. ओके, लास्ट इंडियन टू हैड दिस कोहिनूर डायमंड वॉज महाराजा दलीप सिंह. और उसके बाद महाराजा दलीप सिंह वॉज सिंपली सेंट टू लंडन, वहां पर पढ़ाई वढ़ाई के लिए भेज दिया गया था उन्हें. एंड दिस पंजाब एरिया वॉज एनेक्स्ड बाय द ब्रिटिश इन 1849. ठीक है गाइज, राइट? सेकेंड एंग्लो बर्मीज वॉर, वी टॉक्ड अबाउट द वन. इफ यू रिमेंबर देर वर थ्री एंग्लो बर्मीज वॉर्स. हाँ, पहली हुई थी 24-26, सेकेंड वन वॉज इन 1852 एंड द फाइनल वन वॉज इन 1886, इफ यू रिमेंबर. तो इन्होंने लोअर बर्मा को कॉन्कर कर लिया था. 1950, वी आर टॉकिंग अबाउट 1850s राइट नाउ किशन. ठीक है, फ्रॉम वेयर दे फाउंड द कोहिनूर डायमंड? ये निकला था फ्रॉम गोलकोंडा माइंस. मुकुल, ये गोलकोंडा माइंस से था. कोहिनूर डायमंड वाज ओरिजिनली फ्रॉम गोलकोंडा माइंस. ओके, मयूर सिंहासन इज टोटली डिफरेंट भाई. मयूर सिंहासन इज टोटली डिफरेंट. इट हैज गॉट नथिंग टू डू विद दिस, राइट? It has got nothing to do with this. ठीक है, 1850 में you are saying about Lexi Lokai. I have got no idea about this. Kishan, Lexi Lokai, I have got no idea. ठीक है, the Afghans took it from Mughal. Ranjit Singh must have got it somehow. Yes. Ranjit Singh got this particular diamond from an Afghan ruler. Yeah, Shah Shuja करके था, उसे मिला था. Yeah, Ankit, absolutely. Right, absolutely. Golconda mines. Vikrant, yes. ठीक है, the spelling can be different. Golconda. ठीक है Vikrant. Okay, anyways, next important aspect. Kingdom of Awadh was annexed. You might be knowing the last Awadh Nawab was Nawab Wajid Ali Shah. शायद आप लोगों ने नाम सुना होगा guys. नवाब वाजिद अली शाह. लेट मी राइट दिस थिंग. नवाब वाजिद अली शाह. एंड नवाब वाजिद अली शाह वॉज डिपोज और उन्हें कैलकटा भेज दिया गया था. एंड हिज टेरिटरी अवध वॉज अनेक्स्ड.
या और ये जो एनेक्स करा गया था उसका रीजन क्या था? मिसगवर्नेंस वाज द प्ली वाज द रीजन ऑन विच दिस एरिया वाज टेकन बाय द ब्रिटिश. बट प्लीज रिमेंबर ये तो मिसगवर्नेंस वाला फंडा था, ये सिर्फ एक धोखा था. हाँ शशि इन लुधियाना आई थिंक शशि आई एम नॉट एबल टू गेट दिस शशि वाला पार्ट और दे टुक इट विदाउट पेइंग. लुक मुकुल आप इस बात को समझना, कोई पेमेंट नहीं था, उन्होंने एक्वायर कर लिया था उसे. जब एरिया उनका हो गया मुकुल तो डायमंड और जो भी टेरिटरी होगी जो भी मटेरियल होगा प्रॉपर्टी होगी वो भी तो ब्रिटिशर्स की हो जाएगी मुकुल. तो ऑब्वियसली उन्होंने पे नहीं करा था, खरीदा नहीं था, दे सिंपली एक्वायर्ड इट फ्रॉम द लास्ट सिख रूलर महाराजा दिलीप सिंह. ठीक है द कास्ट फिफ्टी दैट अबॉलिश ऑल लॉज अफेक्टिंग द राइट्स ऑफ पीपल कन्वर्ट कास्ट डिसेबिलिटीज रिमूवल एक्ट. ओके किशन आई विल जस्ट लुक इनटू दिस. ठीक है आई विल डेफिनेटली लुक इनटू दिस. जो आपने इस पॉइंट को बोला है द कास्ट डिसेबिलिटीज रिमूवल एक्ट पक्का पक्का आई विल गो थ्रू दिस. ठीक है किशन राइट हेर एनीवेज तो डॉक्ट्रिन ऑफ मेल एडमिनिस्ट्रेशन एंड मिस गवर्नेंस या मिस गवर्नेंस ऑन द प्ली ऑफ मिस गवर्नेंस संकेत दिस एरिया वॉज टेकन अप. नादिर शाह अच्छा यू आर टॉकिंग अबाउट यस ऑब्वियसली यू आर टॉकिंग अबाउट बीच में दिस पर्टिकुलर थिंग वॉज टेकन बाय नादिर शाह. आई थिंक द ईयर वॉज 1739 बैटल ऑफ करनाल. आई थिंक यू गाइज आर टॉकिंग अबाउट द 1739 बैटल ऑफ करनाल वेन नादिर शाह टुक इट अवे. देन इट वॉज फाइनली पास ओवर टू उसके बाद मिला था दैट पर्टिकुलर गाय नेम अहमद शाह अब्दाली या अहमद शाह दुर्रानी. और अहमद शाह अब्दाली से वो चीज पास होते होते इवेंचुअली महाराजा रणजीत सिंह के पास मिला था. राजा महाराजा रणजीत सिंह से उनके डिसेंडेंट यानी कि महाराजा दिलीप सिंह एंड फ्रॉम महाराजा दिलीप सिंह इन्वेंटेड इन द हैंड्स ऑफ ब्रिटिश. ठीक है राइट ओनली मिस गवर्नेंस. अंकित यू नीड टू अंडरस्टैंड द वर्ड इज मिस गवर्नेंस. हाँ आप इस बात को समझने की कोशिश करो. मेल एडमिनिस्ट्रेशन की जगह पर द वर्ड विच द ब्रिटिश यूज विच द ब्रिटिश यूज वॉज मिस गवर्नेंस ओनली मिस गवर्नेंस. ठीक है That was the word. Right. Mukul is saying, I'm just from class 8th and came here for extra knowledge. Mukul, you are most welcome, buddy. You're most welcome. My keyboard working very bad. Okay. It's okay. Manish. Right. I hope it is getting clear to everyone. Kuch samajh mein aa raha hoga, guys. Right. Next cheez. Huh? Almost the second last part of our discussion today. Woods dispatch was passed. 1854 Woods dispatch. Now you must be having some idea about Woods dispatch. प्रॉपर इंडिया में एजुकेशन सिस्टम की ड्राफ्टिंग हुई थी थ्रू वुड्स डिस्पैच. इसीलिए गाइस दिस वुड्स डिस्पैच इज आल्सो कॉल्ड द मैग्ना कार्टा ऑफ वेस्टर्न एजुकेशन सिस्टम. या ओम एब्सोल्यूटली राइट. द पॉइंट इज व्हाट वाज देयर इन वुड्स डिस्पैच गाइस. इसमें प्रॉपर एक एंग्लो वर्नैक्युलर स्कूल सिस्टम आया था. एंग्लो वर्नैक्युलर इसमें फंडा यही था कि स्टार्टिंग में एजुकेशन शुड बी देयर इन वर्नैक्युलर लैंग्वेज एंड इन हायर स्टडीज द मोड ऑफ एजुकेशन द लैंग्वेज ऑफ एजुकेशन शुड बी इंग्लिश. पॉइंट नंबर वन. दूसरा फंडा इसमें जो था वो यही था कि थ्रू आउट डिस्ट्रिक्ट स्कूल्स वुड बी ओपन थ्रू आउट द डिस्ट्रिक्ट ऑफ इंडिया स्कूल्स वुड बी ओपन देन कॉलेजेस वुड बी ओपन इन इंपॉर्टेंट इंडियन टाउन्स राइट. और यूनिवर्सिटी होगी हरेक प्रेसिडेंसी में. At that time there were three presidencies in India. आपको शायद पता होगा there were three presidencies. हाँ Bengal, Bombay and Madras. तीनों presidencies में there would be universities. And that is why in 1857 the three universities were opened in Calcutta, Bombay and Madras. I hope you can understand, you can connect. एक और चीज जो Woods dispatch में आई थी guys. One more thing which was an important part and parcel of Woods dispatch was the private enterprise. They encourage private enterprise. Kya karke? By providing grants in aid. Pehli baar grants in aid di gayi thi. Grants in aid ka matlab hai paisa diya gaya tha to the private enterprise so that they can start their education institutions in India. Woods dispatch of 1854. I hope you are listening. मैग्ना कार्टा वेस्टर्न एजुकेशन सिस्टम बिकॉज प्रॉपर सिस्टम आया था एजुकेशन का इंडिया में. और फाइनली द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट अबाउट लॉर्ड डलहौजी वन मोर इंपॉर्टेंट पॉइंट
guys, the Widow Remarriage Act. Widow Remarriage Act, and I hope the most important guy who played an important role in this was Ishwar Chandra Vidyasagar. So because of the efforts of Ishwar Chandra Vidyasagar, I.C. Vidyasagar, this particular act was passed. Ishwar Chandra Vidyasagar, you remember? उन्हें विद्यासागर का जो टाइटल था उन्हें मिला था फ्रॉम संस्कृत कॉलेज कैलकटा. ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ही वॉज हिज रियल नेम वॉज ईश्वर चंद्र बंदोपाध्याय, बट विद्यासागर वॉज अ टाइटल गिवन टू हिम बाय संस्कृत कॉलेज इन कैलकटा, जहां से उन्होंने ग्रेजुएशन करा था, फ्रॉम वेयर ही ग्रेजुएटेड. और इन्होंने परफॉर्मेंस जिस हिसाब से दी थी इन संस्कृत एंड फिलोसफी, देयरफॉर दिस टाइटल ऑफ विद्यासागर वॉज एंडोड टू हिम. And this particular Widow Remarriage Act was passed in 1856 when Lord Dalhousie was the Viceroy. So, itna was the Governor General. Now, please remember this, guys. Is any sub reasons ki wajah se, yeah, absolutely, where he became the principal also. Any sub reasons ki wajah se, because so much of activity happened during the time of Lord Dalhousie, that Lord Dalhousie is also called the father of modern India. And ye UPSC ka hi PYQ raha hai, if I am not wrong. This is one of the PYQs, why he is called the father of modern India, because there were so many systems which were started during the time of Lord Dalhousie. Let me go through Vinay's point. Lord Dalhousie was a chef who used special and last ingredient known as doctrine of labs, which completed the dish known as the Indian colonization. Yes, Vinay. Aur yahi tha jiski wajah se revolt of 1857 mein punch aaya tha. This was the point. We'll talk about that tomorrow. Guys, tomorrow I'll be starting with Lord Canning. Lord Canning से start करेंगे and I'll continue till up to Lord Mountbatten. 9 p.m. tomorrow. बाकी जो लोग plus पर हैं, last Viceroy of the British. आप अगर उसमें specific question पूछो मुकुल, pre-independence में यानी कि independence से पहले the last Viceroy was Lord Mountbatten, but the last Viceroy overall was C. Rajagopalachari. ठीक है, हालांकि वाइस रॉय वर्ड अप्लाई नहीं होता था, गवर्नर जनरल अप्लाई हो जाएगा. द आंसर इज माउंटबेटन ओनली, मुकुल. वाज फ्रॉम रॉयल फैमिली, माउंटबेटन, माउंटबेटन शोविक माउंटबेटन. ठीक है, आंसर इज माउंटबेटन. ओके, एनी अदर थिंग विच यू वॉन्ट टू आस्क, कोई और पॉइंट अगर आप पूछना चाहते हैं गाइज, यू कैन आस्क मी राइट नाउ. Any point which you wanna ask, you can ask me right now about the text which we have gone through today. Tomorrow 3:30 plus per session hai. I'll continue with the physical geography part. At 9 p.m. we have got the next session. Same thing, next session 3:30. Yes, Vivek. That is on plus. Yeah, Bindu. Thank you. And bye-bye. Right there, guys. Right there. Chalo. We'll meet tomorrow. Same time, same place, 9 p.m.